بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله صدق الله العظيم میرے محترم بزرگوں اور دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 91 سال کے اندر یعنی جب وہ 51 ایئرس 8 منتھ 20 ڈیز 51 ایئرس 8 منتھ 20 ڈیز منڈے کا دن اور رجب کی 27 تاریخ یہ جو شب معراج ہے اس رات کی کوئی خاص عبادت کوئی خاص دعا کوئی خاص نماز مذکور نہیں ہے جیسے شب برات اور شب قدر کی فضیلت ہے اس رات عبادت کی زیادہ فضیلت ہے مگر اس رات کو جگنے کی رات کیوں منایا جاتا ہے تاکہ آدمی کو یہ پتا چلے کہ جو نماز ہم پڑھتے ہیں جو پنج وقتہ شریعت کے اندر نماز کی پابندی کرنے کا جو حکم دیا گیا ہے یہ آخر نماز ہے کیا چیز یہ کہاں سے آئی ہے کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو فرض کیا ہے اس نماز کی اہمیت کیا ہے اس نماز کی وقعت کیا ہے اس کی اسپیشالٹی کیا ہے اس کے پیچھے کوئی بھی بندہ آتا ہے تو کچھ بھی نہیں بات کرتا سب سے پہلے نماز کے بارے میں بولتا ہے کیوں بولتا ہے اس کی وجہ کیا ہے اس کا ریزن کیا ہے تو یہ اس رات میں بیٹھ کر جو معراج کا واقعہ جو سنا جاتا ہے یا سننے کا جو پروگرام ہوتا ہے وہ اسی لیے ہوتا ہے کیونکہ معراج کا پورا واقعہ محض اس میں بہت ساری حکمتیں ہیں بہت ساری وہ ہیں آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے وہ واحد شخص ہیں وہ اکیلے آدمی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی جن سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی اگر سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں تو وہ صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے اس دنیا کو منانے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا تبھی تو حضرت آدم علیہ السلام کی جو مغفرت ہوئی انہی کے نام کے لینے کی طفیل میں ان کی مغفرت ہوئی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور مرتبہ اتنا بڑا ہے کہ قیامت جب سے دنیا آئی ہے اور جب تک دنیا رہے گی کوئی بھی مسلمان جب تک کلمہ پڑھے گا اگر وہ صرف یہ کہے گا لا الہ الا اللہ تو اس کا کلمہ پورا نہیں ہوگا اگر وہ نماز کے اندر صرف التحیات کے اندر اگر صرف یہ کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ اس کی نماز کمپلیٹ نہیں ہوتی ہے جب تک کلمے کے اندر محمد رسول اللہ کا اضافہ نہیں کرتا جب تک محمد رسول اللہ نہیں بولتا اس کا کلمہ مکمل نہیں ہوتا نماز کے اندر اشہد ان لا الہ الا اللہ کے بعد جب تک اشہد ان محمد رسول اللہ نہیں کہتا ہے اس کی نماز کمپلیٹ نہیں ہوتی یہ اتنا بڑا کیا نام ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے اتنے عزیز ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہوا کیا واقعہ کیا ہے معراج کا واقعہ کیوں پیش آیا اس کے پیش آنے کی وجوہات کیا تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی کب بنائے گئے تھے 40 سال کی عمر کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اپنا نبی بنایا اپنا پروفٹ بنایا اپنا جو ہے میسنجر بنایا ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو 40 سال کی ایج کے اندر 40 ایئرس کی ایج کے اندر ان کو اپنا نبی بنایا نبی بنانے کے بعد معلوم ہے آپ لوگوں کو کہ مکہ کے اندر جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنایا گیا تو مکہ کی کیا حالت تھی
सारे नॉन मुस्लिम लोग, सारे बुत की इबादत करने वाले, सारे बुतों की पूजा करने वाले, 360 बुत कहाँ पर रखे हुए थे? मक्का के अंदर रखे हुए थे, काबा के अंदर रखे हुए थे। डेली एक एक बुत की वो लोग इबादत करते थे। वो नहीं, उनके दादा परदादा से ये सिलसिला चला आ रहा था। उस माहौल के अंदर मक्के का और काबे का क्या माहौल था कि कोई भी आदमी काबे का तवाफ, यानी जो तवाफ जो कहते हैं उम्रा करने के लिए जाते हैं, आज जिसको हम उम्रा का नाम दिया है, उस वक्त कोई भी आदमी, दुनिया का कोई भी आदमी जा रहा तवाफ करने के लिए, कपड़े पहनकर तवाफ नहीं कर सकता है। इतनी बुराई फैली हुई थी मक्का के अंदर। अगर आपको तवाफ करना है, आपको उस आज के ज़माने में जो हम उम्रा का नाम जो देते हैं, अगर तवाफ करना है तो आपको कपड़े उतार कर तवाफ करना है। कपड़े पहनकर तवाफ कौन कर सकता है? सिर्फ वही कर सकता है जिसका ताल्लुक कबीले कुरैश से होगा। क्यों? क्योंकि कबीले कुरैश मक्के का सबसे ऊंचा कबीला था, सबसे ऊंचे ख़ानदान वाले थे। वही ख़ानदान वाले लोग सिर्फ कपड़े पहनकर तवाफ कर सकते हैं। इसलिए शर्म तो थी उस ज़माने में भी, जो लोग शर्म करते थे वो लोग रात में तवाफ करते थे, क्योंकि कपड़े पहनकर कब तवाफ करने की इजाज़त नहीं थी। इतनी बुराई फैली हुई थी काबा के अंदर। उस बुराई वाले माहौल में अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह के रसूल को नबी बनाकर भेजा। अब जहाँ पर ये ऐसा माहौल है गंदगी का, उस गंदगी वाले माहौल में अगर जाकर बोले भाई कपड़े पहनकर तवाफ करो, सुनेगा कोई? कोई भी नहीं सुनता। वहाँ पर जाकर, जहाँ पर, जिस घराने के अंदर, जिस गांव के अंदर 360 बुत रखे हुए हों, वहाँ पर जाकर बोले भाई इन पत्थर की पूजा नहीं, अल्लाह की पूजा करो, सुनेगा कोई? कोई भी नहीं सुनेगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाना शुरू किया, कोई भी नहीं, कहीं से भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा उनको। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी 25 साल की उम्र में हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से हुई थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब पैदाइश हुई, पैदा होने से पहले जब माँ के पेट के अंदर थे, माँ के पेट में थे 6 महीने के, जब माँ के पेट में थे तो उनके वालिद का इंतकाल हो गया। उनकी पैदाइश हुई, 6 साल के हैं, उनकी माँ का इंतकाल हो गया। उसके बाद उनके सर के ऊपर उनकी देख रेख करने के लिए उनके क्या नाम है, दादा ने उनके ऊपर हाथ रखा। 8 साल की उम्र हुई, यानी 2 साल के बाद, जो 8 साल की उम्र के अंदर उनके दादा का भी इंतकाल हो गया। अब दादा के इंतकाल के बाद उनकी रेख देख उनका उनकी परवरिश कौन कर रहे हैं? उनके चचा जान उनकी परवरिश की। जब उनकी उम्र के 52 साल तक, यानी जब उनकी उम्र 50 साल हो गई, तकरीबन 40 साल तक उनकी क्या नाम है 48 ईयर्स के हो गए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी तकरीबन 40 साल तक उनकी देख रेख की। अब चचा के बाद उनकी शादी हुई थी, बीच में जब 25 साल की उम्र में उनकी शादी हुई थी, किसे? हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज़्यादा मोहब्बत किससे थी? हज़रत खदीजा, अपनी बीवी हज़रत खदीजा से थी, और अपने चचा जान हज़रत अबू तालिब से। ये दो लोगों से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी, और तीसरे गांव वालों से, मक्का वालों से। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 साल की उम्र में लोगों को बुलाना शुरू किया, अल्लाह की तरफ बुलाना शुरू किया, दीन की दावत देना शुरू की। रिस्पॉन्स, कोई नहीं रिस्पॉन्स। मक्का के लोगों ने इतना तंग करना शुरू किया, इतना तंग किया कि उनका बायकाट कर दिया। किसका बायकाट कर दिया? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या नाम है, कम्यूनिटी बायकाट कर दिया। गांव का कोई भी बंदा ना उनसे बात कर सकता है, ना उनसे लेन देन कर सकता है, ना उनसे मिल सकता है, ना उनके यहाँ रिश्ता कर सकता है, ना उनके यहाँ खाना खा सकता है, ना उनके यहाँ पानी पी सकता है। इतना जुल्म किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिर भी इतना गम नहीं हुआ। 48 ईयर्स के होते हैं, अचानक उनके चचा का इंतकाल हो जाता है। उनके चचा का इंतकाल होता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अभी तक कोई भी उंगली उठाने वाला नहीं था, मगर जैसे ही उनका इंतकाल होता है,
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल टूट गया, क्योंकि जब चचा जान थे, जब वो लोगों को बाहर गाली गलौज सुनकर जब घर पहुंचते थे तो चचा जान उनके सर के ऊपर हाथ रख कर कहते थे, बेटा फिक्र नहीं करो, एक दिन तुम्हारी काम तुमको कामयाबी मिलेगी। यानी उनको हिम्मत उनको मिलती थी दो चार अल्फाज से। वो अलग बात है, उन्होंने कलिमा नहीं पढ़ा था, मुसलमान नहीं हुए थे, लेकिन उनके वो जो है अल्फाज काफ़ी होते थे जो उनकी हिम्मत को बढ़ाते थे। उनके चचा का इंतकाल हो गया कुछ ही दिनों में, सबसे महबूब बीवी हजरत खदीजा का इंतकाल हो गया कुछ ही दिनों में। और उसी साल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मायूस हो गए थे कि गांव वाले मेरा ईमान कबूल नहीं कर रहे, तो गांव से थोड़ी दूर ताइफ का मकाम था, सोचा गांव वाले नहीं, ताइफ वाले तो ईमान कबूल करेंगे। ताइफ गए हैं और ताइफ से भी उनको क्या नाम है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतनी बुरी क्या नाम है नाकामी मिली है, इतनी बुरी शिकस्त मिली है उनको, और इतने बुरे तरीके से गाँव वालों ने उनको भगाया है और इस्लाम को कबूल नहीं किया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर तरफ से दादा के गुजरने का, चाचा के गुजरने का गम, और हजरत खदीजा सबसे महबूब बीवी जिसके साथ अपने दिल के राज बाता करते थे, अपने गमों को हल्का किया करते थे, उनके गुजरने का गम, ये सारे गम गुमूम, ये इतने सारे गम इकट्ठे हो गए, जिसकी वजह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमगीन रहा करते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमगीन, एकदम गमजदा, खामोश खामोश रहते थे। उनकी यह खामोशी, अब वो किसके महबूब हैं, ये तो इनके महबूब थे, अब वो किसके महबूब हैं, जाहिर सी बात है मेरा कोई भी आदमी महबूब है और वो खामोश खामोश गमजदा रहे, मुझे अच्छा नहीं लगेगा। तो अल्लाह के रसूल की ये खामोशी, ये गमगीन वाली ज़िंदगी अल्लाह तबारक व तआला से देखी नहीं गई। तो अल्लाह तबारक व तआला ने सोचा कि इनको कोई ऐसा सरप्राइज दिया जाए जो अभी तक किसी के साथ नहीं हुआ, जो अभी तक जब से दुनिया बनी है आज तक वो सरप्राइज किसी को नहीं दिया गया। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात अपने कज़िन सिस्टर, फूफीजाद बहन उम्मे हानी जिनका नाम है, और वो रिजाई बहन भी है, कज़िन सिस्टर भी है उनकी और रिजाई यानी उनके क्या नाम है फूफू की लड़की है और उनकी रिजाई बहन। रिजाई बहन किसको कहा जाता है, पहले क्या होता था, पहले दस्तूर था कि जब बच्चे पैदा होते थे तो एक दो महीना माँ दूध पिलाती थी, उसके बाद बच्चों को दूध पिलाने के लिए दूसरी औरतों को दे दिया करते थे। ये पहले ज़माने का दस्तूर था, अभी भी बहुत सारे गांव में, बहुत सारे इलाकों में अभी भी ये दस्तूर है, इवन इंडिया के अंदर ये दस्तूर पाया जा रहा, अरबों के अंदर तो दस्तूर तो खैर चल ही रहा है, जब से चल रहा अभी तक चल रहा है, इवन इंडिया के अंदर जो है अपने एशिया के अंदर भी अभी ये सूरत हाल पाई जाती है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसने दूध पिलाया था, हलीमा सादिया ने दूध पिलाया था। तो हलीमा सादिया से इनकी फूफीजाद बहन भी उस वक्त जो है दूध पी रही थी, तो वो रिजाई बहन यानी दूध शरीक बहन, तो एक तो फूफीजाद बहन भी है और दूध शरीक बहन भी। खैर तो उनके घर पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर पर इशा की नमाज अदा करने के बाद जो है, उस वक्त तो नमाज फर्जी नहीं हुई थी, सिर्फ दो नमाजें थी, दो रकात सुबह में एज़ अ फजर की नमाज हम लोग समझने के लिए कह सकते हैं, और दो रकात शाम में मगरिब की नमाज कह सकते हैं, समझने के लिए दो रकात सुबह में दो रकात शाम में, ये दो रकातें फ़र्ज थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको पढ़ने के बाद घर के अंदर आराम कर रहे हैं, और उनकी घर पक्की थी यानी सलाब की थी, उस ज़माने में सलाब के घर होना भी बहुत मतलब जो है ऊँचे घराने की, क्योंकि इनका अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई छोटे मोटे घराने के नहीं थे। लेकिन जब आप उनकी मुफलिसी की ज़िंदगी सुनेंगे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फाके पे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उसको उन्होंने पसंद किया था, वो उनका क्या था, उनको पसंद करते थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसको लाइक करते थे कि मैं बिना पैसे के रहूँ, गरीबी की तरह ज़िंदगी गुजारूँ, वरना पैसों की कोई कमी नहीं थी। मक्का की सबसे अमीर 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 पैसे वाली
जो क्या नाम है बिजनेस वुमेन कौन थी, हज़रत खदीजा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हज़रत खदीजा थी, सबसे बड़ी क्या नाम है बिजनेस वुमेन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हज़रत खदीजा थी, अल्लाह के रसूल के यहाँ कोई पैसे, लेकिन फिर भी उन्होंने किसको किसको चूज़ किया था, अमीर क्या नाम है गरीबी को, गुरबत को चूज़ किया था। आज हम लोग कितने भी गरीब होते हैं किसको चूज़ करते हैं, अमीरियत को चूज़ करते हैं, पैसे को चूज़ करते हैं। खैर, तो अल्लाह के रसूल अपने खुफिजात बहन के यहाँ आराम कर रहे थे, अभी नींद की हालत में, बस आदमी होता ना कि आदमी को हल्की हल्की स्टार्टिंग में जो नींद आती है वो स्टार्टिंग वाली नींद कच्ची भी होती है पक्की भी होती है। कच्ची इस तौर पर होती है कि अगर कुछ भी वो स्टार्टिंग वाले में कुछ भी अगर खुटपुट हो जाए, कोई चिल्ला दे, फौरन नींद खुल जाएगी। और पक्की इस तौर पर होती है जैसे ही नींद हमारी खुली है हम कुछ भी याद नहीं रहता कि इस ज़माने में क्या हुआ है। तो कच्ची भी होती है और पक्की भी होती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बस इब्तदाई नींद के आलम में है कि ऐसा महसूस होता है, अब मिसाल के तौर पर मैं नीचे सो रहा हूँ और कोई आदमी जो है वो सीढ़ी से यहाँ पर कूदे तो नीचे आवाज़ कैसे आएगी, समझ, घम से आवाज़ आएगी, ऐसा मालूम होगा कोई इसके ऊपर जो है कूदा हो मेरे स्लैब के ऊपर, तो मैं फ़ौरन क्या हो जाऊँगा, मेरी एक तो नींद बेदार हो जाएगी और मैं अलर्ट हो जाऊँगा, अरे मेरे घर की छत के ऊपर कोई आ गया। तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जब उनकी छत के ऊपर उतरे हैं अपने घोड़े से या जो भी सवारी उनकी जैसी भी सवारी थी, जब उससे जब छत के ऊपर उतरे हैं तो घम की आवाज़ आती है। एक दूसरी रिवायत के अंदर आता है ऐसी आवाज़ आती है जैसे उनकी छत के ऊपर बहुत सारे घोड़े आ गए हैं, यानी घोड़ों के चलने की आवाज़, जो घोड़े जो जानवर चलता है तो रोड के ऊपर से कैसी आवाज़ आती है, टप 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 आवाज़ आती है, ऐसे घोड़ों के टापों की आवाज़ सुनाई गई। अभी इस आवाज़ को समझने की कोशिश कर रहे थे कि जिस रूम के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम कर रहे थे उसकी छत फटती है, फट जाती है, बीच में से दो टुकड़े होती है, ऐसा फूटती है जैसे कोई बड़ा पत्थर अगर छत के ऊपर गिरे और फौरन फूट कर नीचे गिर जाती है, फटती है छत, फटती है। और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जो है क्या नाम है नीचे उतरते हैं, छत फटने की आवाज़ नहीं आती है, सिर्फ ऐसा सिर्फ छत के ऊपर उतरने की आवाज़ आती है, फटने की आवाज़ नहीं आती है। अल्लाह के रसूल इब्तदाई नींद के हालत में होते हैं, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आते हैं और अपने पर से जो उनके पर होते हैं पर से उनके पैरों को सहलाते हैं। इससे ये पता लगता है कि जब कोई छोटा आदमी बड़े आदमी को जगाने के लिए जाए तो आवाज़ देकर न बुलाए, न चिल्ला कर बुलाए, बल्कि या तो उसके पैर जाकर दबाए या करीब में जाकर उनको आवाज़ दे। अगर आप पैर दबाना अपनी बेइज्जती समझते हैं अपने माँ बाप की, अपने से बड़ों की, तो आप आवाज़ देकर बुलाए, ये अदब के ख़िलाफ़ है। तो हज़रत जिब्राईल ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान हज़रत जिब्राईल से बहुत बड़ी है, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की शान एक फरिश्ते हैं वो, अभी आपको इस वाक़े के अंदर मालूम होगा कि हज़रत जिब्राईल की शान बड़ी है या हज़रत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी है। चुनांचे वो अदब तमाम अदब की रियायत रखते हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरों के ऊपर अपने परों को सहलाते हैं और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्योंकि वो इब्तदाई नींद का होता है, जाहिर सी बात है, जाहिर सी बात है हम घर के अंदर सो रहे हैं और दो लोग सोते हैं, हस्बैंड और वाइफ सो रहे हैं या हम सो रहे हैं, हमारे बच्चे सो रहे हैं और जो है हम आँख हमारी जैसे ही लगी है, कोई आदमी फट से दरवाज़ा खोलता है, आँख नहीं खोलते हैं, हम फील करते हैं यार होगा बड़ा बच्चा होगा, बीवी होगी, मेरी बच्ची होगी, मेरे माँ होगी, मेरा बाप होगा, आवाज़ आती है मगर फिर भी आँख को नहीं खोलते हम, सिर्फ दिमाग में तसव्वुर दौड़ाते हैं। तो अल्लाह के रसूल ने ऐसे ही, हो सकता है मेरी बहन हो सकता कोई हो जो कमरे में किसी काम से आई हो, ये सोचकर उन्होंने आँख को नहीं खोला। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने थोड़ी देर तवक्कुफ किया, फिर उसके बाद दोबारा फिर सहलाया, फिर भी अल्लाह के रसूल ने आँख नहीं खोली। जब तीसरी मरतबा किया तो अल्लाह के रसूल ने सोचा हो सकता है मुझे कुछ जगाया जा रहा है, फ़ौरन वो उठ कर बैठ जाते हैं तो हज़रत जिब्राईल को अपने सामने पाते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जिब्राईल से पूछते हैं आने की वजह दरियाफ्त करते हैं, तो अल्लाह के रसूल हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम कहते हैं कि अल्लाह ने मुझे भेजा है
कि मैं आपको उनके पास लेकर चलूँ। किनके पास लेकर चलूँ? अल्लाह के पास लेकर चलूँ। यानी आपका बुलावा आया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं ठीक है, मुझे अल्लाह का बुलावा आया तो मैं तैयार हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हाफिज जिब्राइल अलैहिस्सलाम काबा के अंदर लेकर जाते हैं। कहाँ पर? काबा के अंदर, मक्का के अंदर। मक्का के अंदर तो ऑलरेडी है वो, काबा के अंदर। काबा के अंदर मकाम हतीम में लेकर जाते हैं। मकाम हतीम मालूम है आप लोगों को किसको कहते हैं? आप काबा की जब पिक्चर देखते हैं ना, एक तो काबा है चौकोर का बना हुआ काला घर, उसके सामने एक छोटी सी दीवार देखते हैं, छोटी सी दीवार देखते हैं, छोटा सा ऐसा तस्वीर के अंदर। जो लोग वहाँ गए होंगे उन्होंने उसके अंदर दो रकात नमाज पढ़ने की भी कोशिश की होगी। वो कौन सा हिस्सा है? वो एक्चुअल में वो काबा के अंदर का हिस्सा है। एक्चुअल वो क्या है? वो काबा के अंदर का हिस्सा है। जब अल्लाह के रसूल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में काबा को रीबिल्ट किया गया था, यानी जो पहले की जो दीवारें थी वो पुरानी हो गई थी। अब है अभी मस्जिद है 20 साल पुरानी हो गई है, 10 साल और गुजरेंगे और पुरानी हो जाएगी। अब जो लोग आएंगे बोलेंगे यार पुरानी हो गई, चलो मस्जिद को गिरा के दोबारा हम बनाते हैं, तो मस्जिद वैसी ही रहेगी, उसको फिर दोबारा गिरा कर क्या करेंगे? उसको रीबिल्ड करेंगे, उसको दोबारा बनाएंगे। तो ऐसी काबे की दीवारें एकदम पुरानी हो चुकी थी। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में उस वक्त अल्लाह के रसूल नबी नहीं बने थे, तो जो मक्का के जो काबा के लोग थे उन्होंने ये फैसला किया था, कमेटी जो उस वक्त थी, हम काबा को गिरा कर दोबारा इसको रीबिल्ड करेंगे। चुनांचे उस वक्त जो है लकड़ी का घर बनाना जो है बहुत मतलब आलीशान समझा जाता था। उससे पहले किसकी दीवारें थी? उसकी ईंट की दीवारें थी। उस ईंट की दीवारों को गिराकर अब उस ज़माने में जो सबसे उम्दा इमारत जो समझी जाती थी वो लकड़ी की इमारत समझी जाती थी। तो उस वक्त जो है मक्का के लोगों ने कहा भाई देखो हम लोग बुराई करते हैं, दुनिया की तमाम बुराई, सब बुराई करते थे वो लोग, मालूम था उन लोगों को, ये भी मालूम था कि ये बुराई कर रहे हैं, सब लोग झूठ बोलते हैं, सब लोग बोलते हैं, लेकिन अब चूँकि ये अल्लाह का घर है इसमें हमको पता है कि हमारी कमाई कितनी बेईमान की है कितनी ईमान वाली है, इसलिए सब लोग इस कमाई के अंदर इस घर के बनाने में अपने ईमान वाला पैसा लगाएं, अपना पाक पैसा लगाएं, कोई दूसरा पैसा नहीं लगाएं। चुनांचे लोगों ने ऐसा ही किया। उस वक्त अपने पाक पैसे को, अपने जो क्या नाम है बेईमानी से, झूठ से और उन सब चीज़ों से जो पैसा सबका सबके इल्म में जो था, उस पैसे को किया अलग, किया अलग करने के बाद एक उस वक्त जो है जद्दा, जद्दा जो है क्या नाम है उसके ऊपर समंदर के ऊपर, जद्दा समंदर के ऊपर एक लकड़ी का जहाज़, लकड़ी का जहाज़ था जो समंदर में टकराया था और वो टूट कर समंदर के करीब में आया था। उस वक्त वो बिक रहा था और वो लकड़ी, चूँकि जहाज़ की लकड़ियाँ बहुत ही मज़बूत और बहुत ही प्योर लकड़ियाँ होती थी, उन लकड़ियों को उन लोगों ने ख़रीदा और ख़रीदने के बाद मक्के को रिबिल्ट किया। रिबिल्ट करने के बाद वो लकड़ियाँ जितना अभी हम देख रहे हैं उतने ही उसकी इमारत बन पाई, मगर चूँकि बैतुल्ला वहाँ तक था, वहाँ तक वो लोग उतनी लकड़ियाँ उनके पास थी नहीं और उतना पैसा भी नहीं जमा हो सका था कि और पैसा जमा होकर फिर उस घर को जो है और पूरा करें, इसलिए उस जगह को घेर दिया गया कि ये जगह मक्का की है लेकिन हम इसको बना नहीं सके। तो अब उसके बाद फिर वो सिलसिला, उसके बाद उन्होंने जो जिन्होंने रीबिल्ट किया उसको भी उन्होंने नहीं बनाया, फिर वो जगह को वैसे ही छोड़ दिया गया। तो उस जगह का नाम हतीम है। इन एक्चुअल जो है हकीकत में असलियत में वो जगह मक्का के काबा के अंदर की है, लेकिन वो बाहर उसको रख दी गई कि जो लोग अंदर नहीं जा सकते एटलीस्ट इसके अंदर तो आकर उसका सवाब हासिल कर लें। तो वो जगह का नाम हतीम है, हतीम कहलाता है। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मकाम हतीम के अंदर ले गए। मकाम हतीम के अंदर ले जाकर उनका ऑपरेशन किया, ऑपरेशन सीने का उनके ऑपरेशन किया, उनके सीने का ऑपरेशन किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि सीने का ऑपरेशन उनकी ज़िंदगी में चार मरतबा हुआ है, चार मरतबा हुआ। एक मरतबा जब वो 6 साल की उम्र के थे, जब वो 6 साल की उम्र के थे उस वक्त हुआ।
दूसरे जब वो 8 साल की उम्र में 12 साल की उम्र में थे उस वक्त हुआ, और तीसरा 40 साल की उम्र में नबूवत मिलने से पहले हुआ, और चौथा ये इस वक्त हुआ मेराज के सफ़र से पहले। यह ऑपरेशन की क्या ज़रूरत पेश आई थी? आपको पता होना चाहिए कि एक आदमी को जब कोई बड़ी चीज़ें और बड़ी जिम्मेदारियां देनी होती हैं उसको, तो उसके अंदर की कुछ चीज़ों को निकाल कर कुछ चीज़ों को डाला गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपने में उनके सीने को इसीलिए ऑपरेशन इसीलिए किया गया था कि कुछ चीज़ों को निकाला गया और कुछ चीज़ों को डाला गया, यानी उनको चूंकि आगे नबी बनाना था। जो आम बच्चा होता है उस आम बच्चे की चीज़ों को निकाल कर अब उनको ख़ास बनाने की जो है चीज़ों को अंदर डाला गया। इसी तरीके से जब 12 साल, एक तो 6 साल का बच्चा होता है वो दूध पीने की उम्र में होता है, अब 6 साल के बाद अब इधर जो है दूध पीने वाली उम्र, जो बचकानी उम्र होती है वो ख़त्म होती है। 12 साल की उम्र में थोड़ा सा शुरू पैदा होना शुरू होता है, बच्चे के अंदर अकल जो है काम करना शुरू करती है, इसलिए अब यहाँ पर उन चीज़ों को डालने की ज़रूरत थी। 40 साल की उम्र में क्यों उनका ऑपरेशन किया गया? क्यों? चूँकि अब इनको नबी बनाया जा रहा है, एक आम आदमी से अब इनको ख़ास आदमी बनाया जा रहा है, इसलिए अब ज़रूरत है इनको क्या करने की, इनके सीने को चाक करने की, कुछ चीज़ों को निकाल कर कुछ चीज़ों को डालने की। अब यहाँ पर भी एक ऐसा अमल आने जा रहा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसा सफ़र करने जा रहे हैं, ऐसी जर्नी स्टार्ट करने जा रहे हैं जो आम आदमी नहीं करता है, जो जर्नी एक आम आदमी नहीं करता है। अब वो जर्नी इतनी तेज़ी से करने वाले हैं, इतनी तेज़ी से करने वाले हैं, और ऐसे ऐसे लोगों से मिलने वाले हैं जो आम आदमी ज़िंदा रहते हुए अगर उन लोगों से मिलेगा तो डर जाएगा, इसलिए उस डर को निकाल कर उसके अंदर ताकत को, तवाज़ो को और स्ट्रॉन्गपन को डाला गया। तो उनके सीने का ऑपरेशन हुआ, चीज़ों को निकाला गया, और फिर जो चीज़ें अब जो सफ़र जर्नी होने जा रही है उस जर्नी के चीज़ों को अंदर डाला गया। अब उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप जमज़म पर लाया गया, जमज़म का कुआं वहीं करीब में है, जमज़म के कुएँ पर लाए, उनको नहलाया गया। नहलाने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बुराक लाया गया। बुराक, बुराक एक जानवर है जो गधे से बड़ा, गधा मालूम है ना, साइज़ में गधे से बड़ा और खच्चर से छोटा। खच्चर किसको बोलते हैं? खच्चर जो घोड़ा, घोड़ा और गधा इन दोनों के मिलाप से जो जानवर पैदा होता है उसको खच्चर कहा जाता है। ये पहले ज़माने में ये मशहूर था ये कि जो है, तो वो जानवर मज़बूत होता था, बहुत मज़बूत होता था, बहुत बोझ उठाता था, इसलिए गधा और घोड़े के मिलाप से जो जानवर पैदा होता है उसको खच्चर कहा जाता है। तो वो न गधे की साइज़ में आता था न घोड़े की साइज़ में बड़ा होता था, बल्कि वो बीच में रहता था, क्योंकि दोनों के मिलाप से पैदा हुआ बीच में रहता था, इसलिए उस साइज़ का बुराक जो जन्नत की सवारी है, जन्नत का जानवर है, उसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया गया, और उस पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे। बुराक उसका नाम क्यों दिया गया? बुराक अरबी में बिजली के आते हैं, बिजली आपको पता है कि बिजली की रफ़्तार क्या है, बिजली की रफ़्तार अगर हम आप तय करते हैं तो बिजली की रफ़्तार कितनी तेज़ है? बिजली की रफ़्तार, बिजली की रफ़्तार इतनी तेज़ है कि अगर मिसाल के तौर पर वहाँ पर बिजली का खंभा हम अपनी आँखों से देख सकते हैं, वो खंभा हमको नज़र आता है, उसके आगे हमको नज़र नहीं आता है, यानी हमारी निगाह की मसाफत कितनी है, वो बिजली का खंभा है, और वहाँ पर एक लाइट लगी है और एक लाइट यहाँ पर लगी है, हम बटन दबा रहे हैं तो ये करीब वाली लाइट जैसे ही जलेगी फ़ौरन वहाँ वाली भी जलेगी, तो इसको क्या कहा जाता है? बुराक। इस अरबी में बिजली को क्या कहा जाता है? बुराक कहा जाता है, यानी इसकी रफ़्तार कितनी तेज़ है, बिजली की स्पीड कितनी तेज़ है, कितनी तेज़, तो उसकी स्पीड उस घोड़े की, उस खच्चर की स्पीड क्या नाम है, बिजली की तरह थी, इसलिए उसका नाम बुराक, यानी उसकी रफ़्तार, उसकी स्पीड भी बिजली की तरह, जहाँ तक हमारी निगाह पड़ती वहाँ तक उसका कदम पड़ता, जहाँ तक हमारी निगाह पड़ती, इसलिए वो मीलों का सफ़र जो है सेकंडों से भी कम के अंदर कर लेता,
چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفر شروع ہوتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسی جگہ سے گزرتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آیت جبریل علیہ السلام اللہ کے رسول سے کہتے ہیں اللہ کے رسول یہاں پر اتریے اور دو رکعت نماز پڑھیے. چنانچہ اللہ کے رسول اترتے ہیں اور دو رکعت نماز پڑھتے ہیں. پھر اس کے بعد کچھ دور جاتے ہیں, ایک ایسی زمین چٹیل زمین آتی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل کہتے ہیں اللہ کے رسول یہاں پر اتریے دو رکعت نماز پڑھیے. پھر ایک جگہ سے گزرتے ہیں, اللہ کے رسول اللہ حضرت جبرائیل صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول یہاں پر اتر یہاں پر جو ہے سلام کہیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سلام کرتے ہیں. پھر وہاں پر پوچھتے ہیں اللہ کے رسول وہ پہلی جگہ کون سی تھی جہاں پر مجھے آپ نے دو رکعت نماز پڑھنے کا, کہ یہ مدینہ تھا, یہ مدینہ ہے جہاں پر آپ کچھ وقت کے بعد آپ کو ہجرت کرنے کا حکم دیا جائے گا. تو انہوں نے کہا اچھا. پھر اس کے بعد کہا دوسری جگہ جو چٹیل میدان تھی, جو کھلا میدان تھا, وہ کون سی جگہ ہے؟ اللہ حضرت جبرائیل صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جگہ تھی جہاں پر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تبارک و تعالیٰ سے بات کیا کرتے تھے, یعنی کوہ طور, طور کا پہاڑ. تو تیسری جگہ جہاں پر مجھے سلام کرنے کے لیے کہا گیا, انہوں نے کہا کہ یہ دار السلام ہے جہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش ہوئی تھی. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش بھی ایک عجیب واقعہ ہے نا, بن باپ کے پیدا ہوئے. تو ظاہر سی بات ہے جہاں پر پیدا ہوئے وہاں پر گاؤں والوں نے ساتھ نہیں دیا, تو وہاں پر ان کی دیکھ ریکھ کے لیے کون آئے تھے؟ فرشتے ہی تو آئے ہوں گے, حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ہی تو آئے ہوں گے. تو وہ بھی پاک اور برگزیدہ جگہ ہوئی, تو اس کو دار السلام کا نام دیا گیا, وہاں پر سلام کرنے کے لیے کہا گیا. تو اسی لیے پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آگے گزرتے ہیں ایک بوڑھا جو ہے بوڑھا شخص دکھائی دیتا ہے, اور وہ زور زور سے یا محمد عبداللہ, یا ابن عبداللہ, یعنی عبداللہ کے بیٹے, اللہ کے رسول کے بابا کا نام عبداللہ تھا, تو اے ابن عبداللہ کہہ کر بلاتا ہے. مگر وہ اللہ کے حضرت جبرائیل کہتے ہیں آواز کا جواب نہیں دیجیے, اپنا سفر کیجیے آپ. پھر کچھ دور جاتے ہیں, ایک بوڑھی عورت جو ہے ان کو نظر آتی ہے, اور وہ بوڑھی ایک دم مجبوری کی حالت میں نظر آتی ہے, اور وہ اپنی طرف بلاتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت جبرائیل کہتے ہیں کہ دھیان نہیں دیجیے, آگے بڑھیے. جب آگے بڑھتے ہیں تو اللہ کے رسول پوچھتے ہیں وہ بوڑھا شخص کون تھا, تو اللہ کے رسول حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں اے اللہ کے رسول وہ بوڑھا شخص جو ہے وہ دنیا تھی, اگر آپ اس کی طرف توجہ دیتے تو آپ کی امت دنیا کی طرف توجہ دیتی. پھر وہ بوڑھی عورت کون تھی؟ وہ کہا بوڑھی عورت شیطان تھا, شیطان بوڑھی عورت کے بھیس میں آیا ہوا تھا اور آپ کو مدد کے لیے بلا رہا تھا. اگر آپ ان کی آواز کیا نام ہے اس کے کیا نام ہے آواز کا جواب دے دیتے تو آپ کی امت بھی جو ہے شیطان کے پیچھے پڑ جاتی. خیر بہت سارے واقعات راستے میں رونما ہوئے, بہت ساری چیزیں رونما ہوئی ہیں. کس طریقے سے غیبت کرنے والے کو عذاب دیا جاتا ہے ان لوگوں کو دیکھا, کس طریقے سے کیا نام ہے نماز چھوڑنے والوں کو عذاب دیا جاتا ہے ان لوگوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا, اور جو ہے کس طریقے سے جو پھینکتا ہے لوگوں کے سامنے بڑی بڑی باتیں کرتا ہے, ہانکتا ہے, ان لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کس طریقے سے عذاب دیں گے, وہ ساری چیزوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی یعنی بیت المقدس کے سفر پہ دیکھا ہے. اللہ کے رسول نے مکہ سے ابھی سفر شروع کیا ہے, اور سفر کہاں تک کا ہو رہا ہے؟ بیت المقدس تک کا ہو رہا ہے. بیت المقدس جو فلسطین کے اندر ہے, اس کو قبل اولیٰ کہا جاتا ہے, وہاں تک کے سفر کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام حوادثات سے, ان تمام واقعات سے ہوتے ہوئے گزرتے ہوئے کہاں پر پہنچتے ہیں؟ بیت المقدس پہنچتے ہیں. بیت المقدس فلسطین, جس کو آج کے اس میں جو ہے فلسطین کہا جاتا ہے, فلسطین میں پہنچتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر پہنچ کر خچر سے اترتے ہیں. آپ کو پتا ہی ہے, میں نے پہلے بتا دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو لینے کے لیے کون آئے تھے؟ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام. ظاہر سی بات ہے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کیا نام ہے اکیلے تو آئیں گے نہیں ان کو لینے کے لیے, ان کے ساتھ فرشتوں کی ایک جماعت ہوگی. اور یہ بھی میں نے بتایا کہ اللہ کے رسول نے کیسی آواز سنی تھی اپنے گھر کی چھت کے اوپر, ایسا معلوم ہو رہا کہ ہزاروں
क्या नाम है ऊँट क्या नाम है जानवरों के चलने की आवाज़ आई हो, तो इतने सारे फरिश्तों की तादाद है। और जाहिर सी बात है अल्लाह तबारक व तआला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला बुला रहे हैं। कौन बुला रहे हैं? अल्लाह तबारक व तआला बुला रहे हैं। तो ऐसा तो है नहीं कि अल्लाह तबारक व तआला खामोश बैठ गए होंगे, बुला के भूल गए होंगे। उनका भी ध्यान तो इनकी तरफ होगा। और दूसरी तीसरी बात, ये जो सवारी है जिससे अल्लाह के रसूल अभी उतरे हैं, जिस पर बैठे हुए थे, ये दुनिया की सवारी नहीं है, ये जन्नत की सवारी है। इसके भागने का कोई शक व शुबा ही नहीं है। फरिश्तों की इतनी सारी जमात है और ये सवारी जो है जन्नत की सवारी है, और अल्लाह तबारक व तआला वहाँ पर इंतज़ार कर रहे हैं कि कब मेरा महबूब मेरी तरफ आए। इसके बावजूद भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी से उतरे हैं, और जो मस्जिद का दरवाज़ा है, दरवाज़े के सामने एक छोटा सा पत्थर रखा हुआ है, उस पत्थर में जो उसकी नकील है, जो उसकी रस्सी है, उस पत्थर में बांधने के लिए ढूंढ रहे हैं कि इसको कैसे बांधो। अब चूँकि पत्थर बड़ा था, रस्सी को ऐसे घुमा कर नहीं बांधा जा सकता था, तो वो फौरन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उंगली से उस पत्थर के अंदर सुराख करते हैं, सुराख हो जाता है, फिर उस सुराख के अंदर रस्सी को डाल कर और उसको क्या करते हैं, रस्सी को बांध देते हैं। समझ रहे क्या करते हैं? बांध देते हैं। क्यों सवारी भाग, सवारी को क्यों बांधता आदमी? इसलिए तो अगर सवारी भाग जाएगी इसलिए बांध देता है। यह भागने का डर था, बांधने की ज़रूरत थी, उस खच्चर को बांधने की ज़रूरत थी, नहीं थी ना, मगर फिर भी बांधा। क्यों? उम्मत को यह सबक देना था। उम्मत को क्या सबक देना था? पहले मेहनत करो, फिर अल्लाह पर भरोसा करो। पहले मेहनत करो, फिर अल्लाह पर भरोसा करो। पहले ही अल्लाह पर भरोसा करोगे, अल्लाह ने मेरे को पैदा किया तो खिलाएगा, हाँ तस्बीह लेकर बैठ गए, मिठाई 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 करते हो, मीठा होता नहीं होता, मिठाई खाए तो वो मीठा होता। तो पहले काम करना है, पहले मेहनत करनी है। जब पहले मेहनत करेंगे फिर उसके बाद कहेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह मुझे इस मेहनत का फल देगा। यानी पहले काम करना है फिर अल्लाह पर भरोसा करना है। उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस घोड़े की, उस खच्चर की जो है बुराक की रस्सी को बांधा, फिर कहा अब ये नहीं भागेगा, अब ये नहीं भागेगा। खैर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद के अंदर तशरीफ ले जाते हैं, वहाँ पर उनके इस्तकबाल के लिए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक जितने भी नबी थे, तमाम के तमाम नबी अपनी असली हालत के अंदर, ऐसा नहीं रूह के साथ नहीं, जिस्म के साथ हाजिर थे, जिस्म के साथ। इस बात को आप बिल्कुल एकदम जहन में रखें। एक बात की वजाहत कर दूं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जो मैं वाकया जो आपको सुना रहा हूँ, ये ख्वाब का वाकया नहीं है, ये ख्वाब वाला वाकया नहीं है कि अल्लाह के रसूल को ख्वाब आया हो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा हो, ख्वाब में जो है घर से निकल कर उनको मक्का में ले गए हों, काबा में, काबा से फिर जो है उनको जो है मदीना और क्या नाम है दारुस्सलाम कोहे तूर से होते हुए बैतुल मक़दिस का सफ़र ले गया हो, फिर वहाँ से उतर कर वहाँ पर नबियों से मुलाकात कर रही है, ख्वाब के अंदर नहीं है। एकदम आदमी जैसा सफ़र करता है, ट्रैवल करता है, बस के अंदर बैठ कर आदमी फील करता है, जाता है आता है जाता है, ये वैसा सफ़र है। जागने की हालत में, बेदारी की हालत में, आप लोग बहुत सारे वाक़ात में सुनेंगे, नहीं बिल्कुल गलत बात है। क्योंकि मैंने जो कुरान की आयत पढ़ी है, सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही, अल्लाह तबारक व तआला ने अब्द का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। अब्द के माने ग़ुलाम के आते हैं, बंदे के आते हैं। वो ग़ुलाम, वो बंदा जो अपने पूरे बॉडी के साथ हो, सिर्फ रूह के साथ हो, वो नहीं। ग़ुलाम हम किसको बोलते हैं? बॉडी को आप ग़ुलाम बोलते हैं? आपके यहाँ नौकर है, नौकर किसको बोलेंगे आप? उसकी सोल आपकी ग़ुलाम है या उसकी बॉडी आपके ग़ुलाम है? उसके क्या नाम है, जो सोल है वो अपनी मर्जी आए जो करे वो,
वो अपनी मर्जी है जो करे, आप उसकी मर्जी आपके ग़ुलाम नहीं है बल्कि उसकी बॉडी आपके ग़ुलाम है। तो अल्लाह यहाँ पर कौन से लफ्ज़ का तस्करा कर रहे हैं? अब्द का तस्करा कर रहे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो ये सफ़र करवाया है बी अब्द, वहाँ पर चाहते तो किसका लफ्ज़ इस्तेमाल करते कर सकते थे? बी मुहम्मदीन नाम जिक्र कर सकते थे कि मोहम्मद को मक्का से बैतुल हराम का सफ़र करवाया, चाहते थे तो बी रसूल यानी मैसेंजर, मैसेंजर का तस्करा कर सकते थे कि अपने रसूल को मक्का से बैतुल मक़दस का सफ़र करवाया, नहीं चाहते थे बी नबीन, सुबहानल्लज़ी असरा बी नबीही मिनल मस्जिदिल हराम मिनल मस्जिदिल अक्सा मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक का, नहीं चाहते तो अपने महबूब महबूब का लफ्ज़ जिक्र कर सकते थे। लेकिन अगर नबी का तस्किरा करते तो हाँ मुमकिन था, ये मुमकिन था कि ख्वाब में हो जाए क्योंकि नबी के ख्वाब भी आते हैं, नहीं क्या नाम है वहाँ पर अब्द का, क्योंकि नबी ख्वाब भी देखता है, ख्वाब के अंदर भी वो जन्नत और जहन्नम की सैर करा के आता है, जैसे बहुत सारे नबियों के साथ ये वाकया पेश आया है, नहीं मगर वहाँ पर अब्द का लफ्ज़ जिक्र किया है ताकि ये ख्वाब वाली बात बिल्कुल सरासर झूठ हो जाए। और इसी तरीके से अगर कोई मुसलमान ये कहता है नहीं मक्का से लेकर फिलिस्तीन तक का सफ़र अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बॉडी के साथ नहीं किया, वो मुसलमान नहीं है। क्यों? क्योंकि कुरान की आयत कह रही है कि अल्लाह के रसूल ने बिअब्दि ही अपनी बॉडी के साथ सफ़र किया है, तो हम अगर इस पर बिलीफ नहीं करेंगे, ईमान नहीं रखेंगे तो मुसलमान नहीं है, क्योंकि कुरान की आयत का इनकार करना, कुरान की आयत का इनकार करना मुसलमान हो ही नहीं सकता। बहुत सारे लोग हैं जिसका इनकार कर रहे हैं कि अल्लाह के रसूल को ख्वाब में हुई थी, ये सफ़र ख्वाब में किया था, फिर कुरान की आयत झुठला रहा, कुरान की आयत झुठला रहा, वो मुसलमान नहीं। खैर तो बैतुल मक़दिस के अंदर जो नबी जो हाजिर थे तीन क्या नाम है 1,24,000 अल्लाह के रसूल सल्लम को इंक्लूडिंग 24,000 ये सारे के सारे नबी अपने जिस्म जुस्सा के साथ, जैसे आप लोग प्रेजेंट हैं यहाँ पर ठीक इसी तरीके से तमाम के तमाम नबी प्रेजेंट थे, सबसे मुलाकात होती है तमाम लोगों से अल्लाह के रसूल सल्लम मुसाफा करते हैं, हज़रत आदम से मुलाकात होती है, हज़रत आदम सलाम करते हैं और दुआ देते हैं खैर खैरियत दरियाफ्त करते हैं, हज़रत यूनुस से होती है, हज़रत मूसा से होती है, हज़रत ईसा से, हज़रत नूह से, हज़रत यूशा से, हज़रत इदरीस से, हज़रत हारून से, हज़रत ज़ुल्किफ़्ल से, हज़रत ज़ुल्यसा से, जितने भी नबी आए सारे नबियों से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात होती है। उसके बाद दो रकात नमाज अदा की जाती है, दो रकात नमाज अदा करते हैं और नमाज के लिए खड़े होते हैं, सफ़ बंदी होती है, अल्लाह के रसूल हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ पकड़ते हैं और मुसल्ले पर बढ़ा देते हैं, कहते हैं आप इमामत कीजिए। इसीलिए हम लोग जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हैं ना इमामुल अंबिया, इमामुल अंबिया क्यों कहते हो भाई? अरे कुछ लोग हैं जो अल्लाह के रसूल को ये भी कहते हैं कि ख्वाब में उनका यह सफ़र हुआ है, आप फिर उनको इमामुल अंबिया भी कहते हो। अरे ख्वाब में किसी ने इमामत कर ली तो वो इमामुल अंबिया हो जाएगा? इमामुल अंबिया क्यों बोलोगे? मेरे को आप इमाम का इस मस्जिद का इमाम क्यों बोलते हो? मैं ख्वाब में आके नमाज पढ़ाए तो होता, बल्कि यहाँ पे प्रेजेंट होकर पढ़ाए तो इमामुल मस्जिद में कहलाऊंगा। आपने मुझे हायर कर दिया नमाज पढ़ाने के लिए और मैं क्या नाम है मैं बोलूँगा मैं वहाँ रहूँगा और ख्वाब में आकर पढ़ा कर चला जाऊँगा, इमाम बोलेगा? कोई भी नहीं बोलेगा। इमामुल अंबिया का लक़ब क्यों मिला? जबकि वो प्रेजेंट होकर उन्होंने नमाज पढ़ाई, और इमामुल अंबिया उनको इसीलिए कहा जाता है कि इमाम भी प्रेजेंट था और मुक्तदी भी प्रेजेंट थे, इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या कहते हैं? इमामुल अंबिया कहते हैं। तो उन्होंने दो रकात नमाज पढ़ाई और ये दो रकात क्या थी? ये नफिल थी, दो रकात नफिल नमाज। बहुत सारे लोग कहते हैं नहीं दो रकात फ़र्ज पढ़ाई थी, अरे फ़र्ज तो दो रकात फ़र्ज थी अगर कहते हैं हम, फजर की नमाज तो सुबह में है, और ये वाकया कब पेश आया? फजर और ईशा के बीच में आया, तो ईशा की तो पढ़ के घर पर सोए हुए थे, तो फ़र्ज का सवाल नहीं रहता, तो दो रकात नफिल की जमात, नफिल नमाज की जमात की जा सकती है। अगर सारे के सारे लोगों ने नमाज पढ़ ली हो, फ़र्ज नमाज पढ़ ली हो, सब लोग चाहते हैं
कि जो है कि दो सब लोग चाहते हैं नफिल की नमाज़ पढ़ें, खड़े हो जाएं, दो रकात नफल इमाम के साथ पढ़ लें, जमात का सवाब मिलेगा, नफिल का सवाब मिलेगा। खैर, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या नाम है नमाज़ पढ़ाई और सब लोगों ने दो रकात नमाज़ पढ़ी और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबकी इमामत करवाई। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग होने के बाद मस्जिद से बाहर निकलते हैं। जब बाहर की तरफ आते हैं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्यास लगती है, प्यास उनको लगती है, थोड़ा सा थर्स्टी फील करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जिब्रील को कहते हैं कि मुझे प्यास लग रही है, मुझे पानी दो। जब प्यास की शिकायत करते हैं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने चार चीज़ें पेश की जाती हैं, शहद, शराब जिसको हम लोग दारू या वाइन कहते हैं, तीसरी चीज़ पानी, चौथी चीज़ दूध। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी सी शहद लेते हैं, शहद खाते हैं, उसके बाद दूध लेकर दूध पी लेते हैं। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम कहते हैं आपने बेहतर को चूज़ किया है, अगर आप शराब को इस्तेमाल करते तो फिर आपकी उम्मत शराबी बन जाती, अगर आप पानी का इस्तेमाल करते तो फिर आपकी उम्मत दुनिया की तरफ उसकी तवज्जो ज़्यादा होती। आपने खैर का इस्तेमाल किया है, शहद का इस्तेमाल किया है जो हर चीज़ के एतबार से, हेल्थ के एतबार से भी सही है, हर चीज़ के एतबार से भी सही है, मीठी भी है, तो आपकी उम्मत मजबूत भी रहेगी और दूसरों के लिए फ़ायदेमंद भी रहेगी। शहद फ़ायदेमंद है कि नहीं, और दूध, दूध भी है जी कि वो भी दूध हेल्थ के एतबार से भी सही है और वो अपनी ज़ात से दूसरे को फ़ायदा पहुंचाता है, तो आपकी उम्मत भी ऐसे ही रहेगी। तो आपने खैर को इस्तेमाल चूज़ किया। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में है कि जब मैं बाहर आता हूँ, बाहर देखता हूँ, मेरी निगाह तक फरिश्ते ही फरिश्ते मुझे नज़र आ रहे हैं, जहाँ तक मेरी निगाह जाती मुझे फरिश्ते ही फरिश्तों के सर नज़र आए। जैसा एक क्या नाम है, एक VVIP पर्सन जब किसी पब्लिक मीटिंग के अंदर जाता है तो आपको मालूम होना चाहिए कितनी पब्लिक होती है जहाँ तक उसकी निगाह पड़ती है, तो जब मैं मस्जिद से निकला हूँ तो फरिश्तों की ऐसी जमात थी, इतना तांता लगा हुआ था। मगर अब चूँकि ये दुनिया के इंसान लोग हैं जो बिना सिक्योरिटी के मानते नहीं हैं, तो इसलिए वहाँ सिक्योरिटी लगी हुई होती है, वहाँ पर चूँकि फरिश्ते थे वो अपनी जगह पर बाअदब अदब का लिहाज रखते हुए सब अपनी जगह पर खड़े हुए थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर तशरीफ़ लाते हैं। तशरीफ़ लाने के बाद जो अल्लाह के रसूल हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ, अब यहाँ पर दो रिवायतें हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यहाँ से, अब ये ज़मीनी सफ़र था, अब यहाँ से कौन सा सफ़र शुरू होने जा रहा था, आसमानी सफ़र शुरू होने जा रहा था। आसमानी सफ़र शुरू करें या लंच के बाद शुरू करें, कह रहा था जी ब्रेक के बाद शुरू करें या शुरू करें तो फिर ख़त्म करें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। रिवायतों के अंदर कई रिवायत हैं कि उसी सवारी के ऊपर गए हैं, वो सवारी को एज अ लिफ्ट के तौर पर यूज़ किया गया, जैसे लिफ्ट ऊपर उठा देती है, अल्लाह के रसूल उस सवारी के ऊपर बैठ गए और वो ऊपर उठ गए। कुछ रिवायतों में आता है कि नहीं, आसमान से क्या किया गया था, सीढ़ी लटकाई गई थी, सीढ़ी लटकाई गई थी, उस सीढ़ी के ऊपर वो चढ़ते हुए चले गए थे। खैर, सूरत कुछ भी हो, बहरहाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊपर तशरीफ़ ले गए, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ हैं, फरिश्तों की एक बहुत बड़ी तादाद है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले आसमान पर पहुँचते हैं दरवाज़ा खटखटाते हैं, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम, अंदर से आवाज़ आती है, जो दरबान होता है जिसका नाम इस्माइल है, उस दरबान का नाम इस्माइल है, वो कहता कौन, तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम कहते हैं
कि मैं जिब्राइल हूँ और मेरे साथ मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह है, वहाँ पर नबी का तस्किरा नहीं होता है। क्यों, वजह क्या है, वजह क्या है? वजह यह है, देखो अल्लाह तबारक व तआला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वहाँ पर क्या कहा गया, मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह का तस्किरा किया गया। किसका तस्किरा किया गया, मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह का तस्किरा किया गया। मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह आदमी है, अब्दियत है यानी अब्द है, ग़ुलाम है, अल्लाह का ग़ुलाम है। उस मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह का तस्किरा करने का मकसद ये है कि एक बंदा, एक आदमी अल्लाह की तरफ जाता है। वहाँ पर रसूल क्यों नहीं कहा गया, रसूल इसलिए नहीं कहा गया क्योंकि रसूल अल्लाह की तरफ से आता है। यहाँ पर अल्लाह तबारक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कर रहे हैं, जा रहे हैं, आ नहीं रहे। इसलिए हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह मेरे साथ है। तो आवाज़ दूसरा सवाल क्या होता है, इजाज़त है, उनको बुलाया गया है या ऐसे ही आ रहे हैं, समझ रहे हैं, उनको बुलाया गया है कि ऐसे ही आ रहे हैं। तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम कहते हैं नहीं, अल्लाह की तरफ से उनका बुलावा है। फिर दरवाज़ा खोल दिया जाता है। यहाँ पर आपको मालूम हुआ, कुछ समझ में आया कि आप जब किसी के घर पे जाएं, पड़े ही कितने मुकर्रब हैं कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम कितने चक्कर लगाते हैं, आसमानों से ज़मीन का सफ़र बार बार करते हैं। क्या पहले, क्या नाम है, पहले आसमान पर जो फरिश्ता था, जो दरबान था, उसको नहीं मालूम था कहते जिब्रील अलैहिस्सलाम आए हुए? मालूम था, फिर भी पूछा क्यों, सबक देने के लिए। आप जब किसी के भी घर पे जाए, अपने ही घर पे आप जा रहे हो, दरवाज़ा खटखटाओ, अंदर से अगर पूछता है कौन है, जी मैं हूँ नहीं बोलने का। हज़रत जिब्रील क्या कह सकते थे, मैं हूँ कह सकते थे वो, लेकिन मैं हूँ नहीं कहा। उन्होंने कहा अना जिब्रील, मैं जिब्रील हूँ, नाम बताया उन्होंने। और ये भी बताया, ये सिर्फ नहीं बताया, अगर आप अकेले हैं तो बोलो कि मैं अकेला हूँ, अगर आपके साथ कोई है तो आप बताओ कि मैं फला हूँ और मेरे साथ फला शख्स है। ये अदब में से आता है, ये अदब में, ताकि अंदर वाले को मालूम हो जाए। जब दरवाज़ा खटखटाओ, पहले तो दरवाज़ा खटखटाओ, पूछे कौन हो, तो ये नहीं बताओ कि मैं क्या नाम है, सिर्फ अपना नाम नहीं बताओ। अगर आप लोग दो तीन लोग, आप पूरा नाम बताओ, अपना पूरा नाम बताओ, और ये बताओ कि आपके साथ कौन कौन लोग हैं। इन तमाम चीज़ों का तस्करा करो। हज़रत जिब्रील ने ऐसा ही किया, वहाँ दरवाज़ा खोला। दरवाज़ा खोलने के बाद वहाँ पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात होती है, हज़रत आदम से मुलाकात होती है, खैर दरियाफ्त होते हैं। उसके बाद अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊपर बढ़ते हैं, सेम यही सवाल व जवाब दूसरे आसमान पर होते हैं। दूसरे आसमान पर हज़रत यहिया से मुलाकात होती है, तीसरे आसमान पर जाते हैं, हज़रत इदरीस से मुलाकात होती है, वहाँ पर भी यही सेम सवाल, कौन, बुलाया गया, नहीं बुलाया गया, क्यों नहीं बुलाया गया, ये सारे सवाल होते हैं। चौथे आसमान पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से, पाँचवें आसमान पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से, छठे आसमान पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से, उसके बाद सातवें आसमान पर पहुँचते हैं। सातवें आसमान पर जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात किससे होती है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से होती है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि एक दीवार से टेक लगाए हुए बैठे हुए हैं, और उस जगह के बारे में रिवायतों में आता है कि जहाँ पर वो बैठे हुए हैं वो जगह एग्जैक्ट, अगर वो वहाँ ऊपर से गिरते हैं तो काबा की छत के ऊपर गिरेंगे, एग्जैक्ट काबा की छत के ऊपर है वो जगह। इसीलिए आपने देखा होगा कि जो है काबा के एग्जैक्ट ऊपर से कोई भी चीज़ जो है गुजरती हुई नज़र नहीं आती, ऐसी कोशिश की गई है। हिस्ट्री आप पढ़िए, आप काबा के लिए ऐसी कोशिश कई मरतबा अमेरिका ने कई मरतबा कोशिश की है, मगर वो नाकाम रहा। उसके ऊपर से गुजरने की जो है, मिज़ाइल को गुजारने की भी कोशिश की है, आप हिस्ट्री पढ़िए, मालूम होगा आपको, मगर उन कोशिशों में नाकाम रहा। खैर, इसीलिए कहा जाता है काबा तो कितना है, एक
एक मंजिला ऊपर होगा, लेकिन हम कभी क्या होते हैं, दसवीं मंजिल के ऊपर होते हैं, कभी हम टेंथ फ्लोर पे होते हैं, कभी 20th फ्लोर पे होते हैं, कभी 120th फ्लोर पे होते हैं, मगर फिर भी हम नमाज पढ़ने के लिए अपने चेहरे को किस तरफ करते हैं, काबे की तरफ करते हैं। काबा तो नीचे है, नहीं, काबा नीचे से लेकर ऊपर तक वो काबा ही पूरा कहलाता है। इसीलिए क्यों, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एग्जैक्ट उसके ऊपर बैठे हुए हैं, उसको रिबिल्ट करने वाले कौन है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही तो है ना। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, अल्लाह तबारक व तआला ने उनके इस काम को इतना पसंद फरमाया, इतना पसंद फरमाया कि दुनिया के लोगों को तवाफ करने के लिए जब उनके घर को बनाया, और आसमान के लोगों को तवाफ करने के लिए उनको खुद को बना दिया। वो दीवार से टेक लगाकर बैठे हुए हैं और फरिश्ते आते हैं और उनका तवाफ करके जाते हैं। जिस घर के अंदर वो बैठे हुए हैं, जिस घर के अंदर बैठे हुए हैं जो फरिश्ते तवाफ करने के लिए आते हैं, डेली कितने फरिश्ते आते हैं आपको मालूम होना चाहिए कि अल्लाह के पास कितने फरिश्ते हैं। अगर आप काउंट करना चाहते हैं तो इस तादाद से आप काउंट कर सकते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला के पास कितने फरिश्ते हैं। फरिश्ते अल्लाह की फौज है, जो अल्लाह की फौज कितनी बड़ी है, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो है उनका तवाफ़ करने के लिए डेली 70,000 फरिश्ते आते हैं, 70,000 फरिश्ते उनका तवाफ़ करने के लिए आते हैं। और एक मरतबा जो फरिश्ता तवाफ़ कर लेगा, क़यामत तक दोबारा उसका नंबर नहीं आएगा। डेली 70,000 फरिश्ते तवाफ़ करने के लिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का आते हैं, और एक फरिश्ता क़यामत तक टर्न उसकी दोबारा नहीं आएगी तवाफ़ करने के लिए। अब सोच लीजिए कितने हैं फरिश्तों की तादाद है। खैर, वहाँ पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात होती है। अब उसके बाद हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ते हैं, किसकी नहर देखते हैं, आबे कौसर, कौसर की नहर देखते हैं। उस नहर के बारे में पूछते हैं तो कहते हैं ये नहर आपको दी गई है, क़यामत के दिन आप नेक लोगों को पानी पिलाएंगे, जो इससे पानी पिएगा उस दिन क़यामत के दिन उसको प्यास नहीं लगेगी। क़यामत के दिन प्यास क्यों लगेगी, क्योंकि सूरज हमारे सर के ऊपर होगा, सूरज हमारे सर के ऊपर होगा, और जो ज़मीन होगी वो ज़मीन ये मिट्टी की नहीं होगी, तांबे की ज़मीन होगी। तांबा समझते हैं ना, तांबे की जो बिजली बनाते हैं, तांबे की ज़मीन होगी। अब सूरज यहाँ पर है और तांबे की ज़मीन है, कितना गर्म होगा। इसीलिए कहा गया कि इतना पसीना निकलेगा क़यामत के दिन कि आदमी क़यामत के दिन, जब हदीस के अंदर आया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन आदमी मादरज़ाद नंगा होगा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जब इस हदीस को सुना, उन्होंने हंस पड़ी, वो उन्होंने क्या किया, हंस दिया। अल्लाह के रसूल ने बोला, समझ गए क्यों हंसा, अल्लाह के रसूल ने बोला आयशा, ये हंसने का मकसद मैं तुम्हारा समझता हूँ, उस दिन हर कोई नंगा होगा, लेकिन इतनी अफरा तफरी का आलम होगा, हर कोई इतना परेशान हाल होगा कि किसी को किसी दूसरे की तरफ देखने की जो है फुर्सत नहीं होगी। अरे भाई, सूरज उतनी ऊपर है, अभी आज के ज़माने में सूरज कितनी ऊपर है, उतनी ऊपर है, और हम यहाँ पर ज़मीन के ऊपर हैं, मिट्टी वाली ज़मीन के ऊपर हैं, जो ज़मीन के अंदर ताकत है कि गर्मी को ले सके, वैसी ज़मीन के ऊपर हैं, फिर भी अगर धूप में अंदर 10 लोगों के साथ हम खड़े हुए हों, हमको अपनी फिक्र होती है। अब जब ज़मीन तांबे की होगी जिसके अंदर ये ताकत नहीं है कि वो गर्मी को अपने अंदर ले सके, तो उस तांबे वाली ज़मीन पे क्या हमारे को इतनी फुर्सत होगी हम दूसरे की तरफ देखें, नहीं होगी। तो उस वक्त आदमी को प्यास लगेगी तो पानी की तलाश होगी, तो पानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हौज़े कौसर से उन्हीं लोगों को पिलाएंगे जो अल्लाह के रसूल की सुन्नतों पर अमल करेंगे, जो सुन्नतों पर अमल करेंगे। मैंने आपको कुछ दिन पहले भी बताया था कि जो है सुन्नतों पर अमल करना लाजिम कर लो, लाजिम कर लो। तो सुन्नतों पर अमल करने वाले होंगे, अल्लाह के रसूल रहमत के दिन कौसर का पानी पिलाएंगे, और जो उस दिन पानी पी लेगा उसको प्यास जन्नत में जाने तक नहीं लगेगी। खैर, कौसर आबे कौसर देखते हैं, और फिर उसके बाद जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़ते हैं, जन्नत की तरफ बढ़ते हैं, जहन्नम की तरफ जाते हैं, जन्नत को देखते हैं कैसी है जन्नत।
और जो है जहन्नम की तरफ देखते हैं कि जहन्नम कितनी हौलनाक जहन्नम है। हजरत क्या नाम है जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल को लेकर आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ने के बाद पहुँचते हैं सिदरा के ऊपर पहुँचते हैं, सिदरतुल मुंतहा। सिदरा ये अरबी का लफ्ज़ है जिसके माने बैरी के आते हैं। बैर मालूम ना, बैर जो होता है छोटा छोटा, हमारे पास छोटे छोटे बैर होते हैं, एक बड़े बड़े बैर आते हैं और कुछ कंट्रीज़ के अंदर देखेंगे इतने बड़े बड़े बैर होते हैं, इतने बड़े बड़े बैर होते हैं। ऑस्ट्रेलिया के बैर मैंने देखे हैं इतने बड़े बड़े, इतना बड़ा फ्रूट सुपर मार्केट में रखा हुआ था, मैं उसको बोला यार ये क्या है, उस पर इंग्लिश में भी वो नया वर्ड नज़र आ रहा था, मैं उसको ट्रांसलेट किया तो अरबी में बैरी बैर लिखा हुआ और उर्दू में उसका ट्रांसलेशन बैर लिख के हुआ आ रहा। मैं परेशान हो गया, इतना बड़ा फ्रूट जो है बैर लिखा हुआ है, उसको बुला के बोला तो वो बताया ये जो इंडिया में छोटा बैर पाया जाता है ये वो बैर है, मगर ये ऑस्ट्रेलिया का है, तो हर जगह के एतबार से बड़ा बड़ा होता है। तो सिदरा बैर का एक दरख्त है, वो बैर का दरख्त है और उस पर फल लगे हुए हैं, उसके फल बताया मटकों की तरह हैं, बड़े बड़े मटके जो होते हैं पानी के, बड़े बड़े मटके हैं, उनके मटक बड़े बड़े बैरी हैं और उसके उसके पत्ते जो है पत्ते हाथी के कान की तरह बड़े बड़े पत्ते हैं उस दरख्त के, और इतने बड़े बड़े फल हैं और इतने बड़े बड़े पत्ते हैं। वहाँ पर उस दरख्त के नीचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पहुँचते हैं, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जो उनके साथ होते हैं वो कहते हैं ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बस ये मकाम मेरा आखिरी मकाम है, अब यहाँ से आगे का सफ़र आपको अकेले जाना है, मैं नहीं जा सकता, ये सिदरा है और ये मुंतहा है, सिदरतुल मुंतहा ये लिमिट है हमारी, कोई भी फरिश्ता इसके आगे नहीं जा सकता, परमिशन नहीं है। कोई भी फरिश्ता चला गया जाने की कोशिश किया तो वो जल जाएगा, क्या हो जाएगा, वो जल जाएगा, इससे आगे नहीं जा सकता, उसको इजाज़त ही नहीं है। अगर कभी इजाज़त के खिलाफ भी जाने की कोशिश भी करेगा तो वो ऐसी चीज़ वहाँ पर लगा दी गई है कि वो ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाएगा। अब यहाँ से जो मकाम शुरू होता है वो मकाम अल्लाह के हुदूद है, अब अल्लाह का हुदूद है वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको परमिशन है, सिर्फ और सिर्फ आपको परमिशन है, आपका बुलावा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं बड़े अजीब यार हो यार तुम, क्या बोलते हैं, बड़े अजीब दोस्त हो तुम, पहले ही मुझे एक वहशत है कि मैं इतनी ऊपर आया हूँ, नए नए लोगों से मिल रहा हूँ, हर कोई चेहरा नया है, मुझे पहले ही एक डर लगा हुआ है, और फिर अब ऐसे मकाम पर आकर तुम बोल रहे हो तुम्हारे को यहाँ से अकेले जाने का है, क्या इरादा है तुम्हारा है। तो जिब्रील कहते हैं इरादा कुछ भी हो आपको मुझे इजाज़त देनी पड़ेगी, क्योंकि अल्लाह ने मुझे यही तक परमिशन दी, इसके आगे मैं नहीं जा सकता। खैर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिदरतुल मुंतहा से आगे बढ़ते हैं। अब आपको समझ में आया जो मैंने आपको बताया कि अल्लाह के रसूल का मकाम बड़ा है या हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम का मकाम बड़ा है। अगर हज़रत जिब्रील मकाम में बड़े हैं तो आगे क्यों नहीं गए, अल्लाह के रसूल सल्लम का मकाम बड़ा है हज़रत जिब्रील से, मखलूक में अफजल मखलूक हज़रत अल्लाह के रसूल सल्लम, तो वो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद जो है कितनी मसाफत तय करते हैं, 70,000 पर्दे, 70,000 लेयर्स होती हैं, कितने लेयर्स, 70,000 लेयर्स। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं हर लेयर जो एक पर्दा जो होता है एक लेयर होती है वैसी लेयर मैंने नहीं देखी, हर लेयर अपने एक नया अंदाज उसका एक नया डिज़ाइन है, उसका हर लेयर का एक नया डिज़ाइन है, और एक लेयर से दूसरे लेयर के दरमियान 70,000 ईयर्स का फासला है, हर लेयर इतनी इतनी लेयर, उस सब फासलों को अल्लाह के रसूल सल्लम तय करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला से वो जब तमाम लेयर हो तय हो जाती है तो अल्लाह के रसूल सल्लम की मुलाकात किससे होती है, अल्लाह तबारक व तआला से होती है। अब यहाँ पर ये सवाल है क्या वाकईतन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात अल्लाह तबारक व तआला से होती है, इसमें रिवायतों का इख्तलाफ़ है,
लेकिन जो रिवायत जैसे कुरान करीम की कुरान करीम की जो आयत है सूरह नजम की आयत आयत नंबर 6 और 7 जो है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फकाना काबा कौसैन औ अदना, सूरह नजम की इस आयत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कि والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مره فاستوى وهو بالافق الاعلى, تو आसमान पर चढ़ाए गए, ثم دنا يعني وهو بالافق الاعلى يعني اعلى से मुराद हम अगर पहला आसमान लेंगे وهو بالافق الاعلى कि पहले आसमान पर आए, ثم फिर और دنا करीब हुए यानी सातों आसमानों को पार किया, सुम दना फतह दल्ला फिर और करीब हुए यानी सातवें आसमान से सिद्रतुल मुंतहा तक आए। फिर उसके बाद जो मुफस्सिरीन किराम ने जिसकी तफसीर की है जो हदीसों को जमा करके उसको सामने रखकर जो तत्बीक की है कि कैसा हुआ होगा, तो इस कुरान की आयत का अगर हम इस तरीके से तर्जुमा करेंगे तो ये तर्जुमा हमको ऐसे समझ में आता है कि इस सुम दना फतह दल्ला, दना के माने करीब आते हैं, फतह दल्ला बस और करीब हुए, तो हम ये कहेंगे वहुआ बिलुफुकिल आला कि पहले आसमान पर, सुम्मा दना फिर करीब हुए, फतह दल्ला यानी सिद्रतुल मुंतहा तक आए, फकाना काब कौसैन औ अदना, अब सिद्रतुल मुंतहा के बाद, सिद्रतुल मुंतहा के बाद तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आगे गए हैं कितने करीब हुए, काब कौसैन औ अदना। कौसैन किसको कहा जाता है, तलवार को कहते हैं, कौस के माने तलवार के आते हैं, तलवार मालूम है ना आपको, इसको सौर्ड बोलते हैं, तो तलवार जो चलाई जाती है, तलवार जनरली तौर पर कितनी बड़ी होती है, अगर सबसे बड़ी तलवार जो फरमाया जाता है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सबसे बड़ी लंबी तलवार हुआ करती थी, उनकी जो है एक सफ़ की उसकी लंबाई बताई जाती है, उनमें जनरली तौर पर तलवार इतनी लंबी होती है कि बस इतनी आए आदमी के दोनों बाजों के बीच में रहे, इतनी लंबी तलवार होती है। तो अल्लाह के रसूल कुरान करीम कहता है, ये कुरान के अल्फाज हैं, फकाना कितने करीब हुए, कौसैन दो तलवार औ अदना या दो तलवारों से और भी करीब यानी एक तलवार के करीब। एक हदीस में ये भी आता है कि मैंने अल्लाह को देखा नहीं, महसूस किया मैंने, अल्लाह के रसूल की एक हदीस में ये भी वजाहत आई है। तो रिवायतें बहुत सारे तरीके की हैं, लेकिन जो रिवायत ये आती है, जो रिवायत जो हमने सुनी है ये है कि उन्होंने अल्लाह को नहीं देखा है, वही रिवायत हम बिलइत्तिफाक हक मानते हैं। क्यों, क्या वजह है उसकी, उसकी वजह यह है, इस तौर पर हम उसको हक मानते हैं क्योंकि देखें ये हमारी, हम अल्लाह के रसूल को क्या मानते हैं, इंसान मानते हैं कि फरिश्ता मानते हैं, इंसान मानते हैं, इंसान ही मानते हैं ना, क्योंकि अब्द का लफ्ज़ का तज़किरा किया है, अब्द का है, तो क्या अल्लाह ने इंसान को ये ताकत दी है कि वो जिंदा हालत में अल्लाह को देख ले, ये नहीं, ये उसूल के ख़िलाफ़ है, ये उसूल के ख़िलाफ़ है। वो अलग बात है कि उस रात में अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम उसूलों को तोड़ दिया है, लेकिन अल्लाह को देखने का जो उसूल है वो ऐसा उसूल है जो मुसल्लम उसूल है, जो अल्लाह ने बनाया है, क्योंकि ये जो इंसान की जो आँखें हैं, जो अब्द का तस्किरा जो किया है, वो आँखों के साथ जब अल्लाह के रसूल वहाँ पर गए हुए हैं तो इन इंसानी आँखों के साथ अल्लाह को नहीं देख सकते, अल्लाह को नहीं देख सकते हैं। क्यों, आपको मालूम है हज़रत यूनुस, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या है, आपने सुना होगा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने वो किससे बात करते थे, अल्लाह से बात करते थे, मालूम है सबको कि अल्लाह से बात करते थे, बराबर उनकी आवाज़ सुनते थे। अब जाहिर सी बात है आप फ़ोन पे लड़की से बात कर रहे हैं, कितने लंबे तक बात करेंगे आप, एक महीना, दो महीना, तीन महीना, एक साल, दो साल, यार मैं तेरे से इतने दिन से बात कर रहा हूँ, तू है कौन, मुलाकात कर। आदमी के दिल के अंदर मुलाकात का जज्बा पैदा होता है, होगा कि नहीं होगा, जाहिर सी बात है। अब वो बार बार कोहेतुर पर जाते हैं, आवाज़ सुनते हैं, तो मूसा ने बोला ऐसा नहीं चलेगा, आपकी आवाज़ सुन के मैं कब तक तसल्ली करूँगा, मुझे देखना है। अल्लाह ने बोला नहीं बेटे, तुम्हारे बस की बात नहीं है मेरा देखना, ऐसा कैसे, मुझे नबी बनाया है। तो मूसा अलैहिस्सलाम बहुत जलाली नबी है, जलाली नबी, ये ऐसी बातें जो ये जो कलाम है ना, ये न आम नबी के बस की बात है, आदमी तो दूर की बात है। जब अल्लाह ने बोल दिया नहीं देखना,
फिर भी अल्लाह हज़रत मूसा अलैहि सलाम का नहीं मेरे को देखने का नहीं आ रहा। कुरान शरीफ के अंदर ऐसी तस्करा है, अल्लाह बोलते हैं मा तरानी, यानी अल्लाह तबारक ताला दो लफ्ज़ बोले देख ही नहीं सकते हो तुम, यानी कतई नहीं देख सकते हो। बॉस ने बोल दिया यार तुम्हारा प्रमोशन हो ही नहीं सकता, फिर भी तुम उसके पीछे पड़ते नहीं पड़ते, बोल दिया नहीं हो सकता ख़त्म बात है। लेकिन आते मूसा ने पीछे नहीं छोड़ा, नहीं मेरे को देखने का है, अल्लाह ने बोला नहीं, तीन मरतबा इनकार किया। अल्लाह तबारक ताला ने कहा अच्छा जब तुम मनमानी कर रहे हो, मुझे देखना ही चाहते हो, मैं तुम मुझको नहीं देख सकते हो, मैं क्या करता हूँ अपने एक तजल्ली, तजल्ली किसको कहते हैं, तजल्ली उसको कहते हैं कि मिसाल के तौर पर जो है मैं घर में सोया हुआ हूँ, मैं घर में सोया हूँ या घर के अंदर हूँ, मैं अकेले हूँ और जो है क्या नाम है रूम के अंदर में मेरा दरवाज़ा बंद है और दरवाज़ा बंद है, मैं सोया हुआ हूँ या अंदर जाग ही रहा हूँ, मैं मेरे को ऐसा फील हुआ कोई बंदा बाहर आया और चला गया और वो आने की आवाज़ से मुझे ऐसा लगा कि कोई मेरा जानने वाला बंदा आया था चला गया। और मैंने फिर बाद में पूछा उनसे क्या तुम ये टाइम पे आए थे क्या, 10 बजे के टाइम पे तुम आए थे क्या, हाँ हाँ आया था मैं, तो उसकी तस्दीक भी हो गई तो मेरे को तसल्ली हो गई, जो वो डर था वो डर क्या हो गया ख़त्म हो, क्योंकि तस्दीक हो गई मुझे मालूम हो गया वो आया था। इसको तजल्ली बोलते हैं अरबी में, क्या बोलते हैं इसको तजल्ली बोलते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते हैं, अल्लाह तबारक तआला कहते हैं कि मैं तजल्ली फरमाऊँगा कहाँ पर, एक पहाड़, वो पहाड़ जो तुम्हारे सामने है उस पहाड़ पर मैं तजल्ली फरमाऊँगा, वहाँ से तुम मेरी आहट को महसूस कर लेना, अगर तुम्हारे अंदर वो ताकत होगी उसको देखने की तो गोया कि तुम मुझे देख सकते हो, उसके बाद मैं तुम्हारे सामने बज़ात खुदा आ जाऊँगा। आयत मूसा अलैहिस्सलाम बोलते हैं डन, मंजूर, डील। अल्लाह के रसूल अल्लाह तबारक ताला अपनी तजल्ली फरमाते हैं किसके ऊपर, पहाड़ के ऊपर। तजल्ली फरमाना था वो पहाड़ रेजा रेजा हो जाता है, सिर्फ पहाड़ ही नहीं उनके साथ में 40 लोग होते हैं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ में 40 लोग होते हैं, वो तमाम के तमाम लोग सब किस्म मर जाते हैं, सब किस्म मर जाते हैं, 40 दिन तक मरे हुए रहते हैं, फिर उसके बाद अल्लाह तआला दोबारा जिंदा करते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं बस, यानी अल्लाह तबारक व तआला ने ये जो आँखें हैं ना इन आँखों के अंदर वो ताकत ही नहीं दी है कि जिंदा रहते हुए आदमी अल्लाह को देख ले, इसलिए अल्लाह को देखने के लिए मरना ज़रूरी है। इसीलिए हम जो रिवायतें हदीस की जिन रिवायतों में ये रिवायत आई है कि मैंने अल्लाह को नहीं देखा, उन्हीं रिवायतों को हम सच मानते हैं। क्यों, अगर वो देख लेंगे तो फिर अब्द ही नहीं रहेंगे, फिर तो फरिश्ते हो जाएंगे। खैर उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते हैं खुशी के मारे उनकी ज़ुबान से निकलता है अत्तहियातु लिल्लाह वस्सलावात तय्यिबात, ये अल्लाह तबारक व तआला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जाहिर सी बात है एक गिफ्ट है। एक क्या गिफ्ट पेश करते हैं, कोई भी बड़ा कोई भी छोटा आदमी कभी भी बड़े आदमी के पास जाता है तो गिफ्ट लेकर जाता है, ये इसके ज़रिए ये बताया जा रहा है, वो खाली हाथ नहीं जाते, ये कलिमात के साथ जाते हैं। क्या कहते हैं अत्तहियात का क्या मतलब है, अत्तहियातु लिल्लाह तमाम जानी इबादतें, वो सलावात व तय्यिबात माली इबादतें व तय्यिबात, और तमाम जो है क्या नाम है रूहानी इबादतें किसके लिए, लिल्लाह अल्लाह के लिए, जानी इबादतें माली इबादतें तमाम की तमाम अल्लाह के लिए। यानी अल्लाह के रसूल का कहना यह है कि मेरी जान की इबादत, मैं अपनी जब तक मेरे जिस्म के अंदर जान है जितनी भी इबादत मैं करूँगा वो तमाम की तमाम किसके लिए है, मेरे अल्लाह के लिए, तमाम जानी इबादतें माली इबादतें, जितना भी माल खर्चा करूँगा मैं वो तमाम का तमाम किसके लिए खर्चा करूँगा, अल्लाह के लिए खर्चा। अब इससे ज़्यादा आदमी और क्या दे सकता है गिफ्ट में, अल्लाह को इसने पूरी दुनिया को बनाया। तो फौरन अल्लाह तबारक व तआला रिप्लाई देते हैं, क्या रिप्लाई आता है, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, ऐ नबी तुम पर क्या हो सलामती, ऐ नबी तुम पर सलामती, कुर्बान जाओ मेरे नबी पर,
कि कहाँ पर हैं वो, सिद्रतुल मुंतहा से भी आगे हैं, वहाँ पर अल्लाह के सामने हैं, जहाँ पर वो ऑलरेडी डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं। और ये बीच में क्या क्या वाकयात हुए डर की वजह से वो मैंने आपको और तफसील से नहीं बताया, बहुत सारी चीज़ें हुई हैं ये सिद्रतुल मुंतहा के बाद और अर्श तक पहुँचने में उनके दिल में क्या क्या ख्याल आए और क्या क्या चीज़ें हुई हैं, वो सब चीज़ें नहीं बताया आपको मैं। वो तमाम के बाद वहाँ पर भी मेरे नबी अपनी उम्मत को नहीं भूले हैं। अल्लाह तबारक व तआला क्या कह रहे हैं, अस्सलामु अलैका, अलैका जो काफ है ना, काफ फॉर वन पर्सन, यानी एक आदमी के लिए आता है। अल्लाह तबारक व तआला कह रहे हैं सलामती हो तुझ पर, यानी जो मेरे सामने प्रेजेंट है, तुझ पर सलामती हो, अस्सलामु अलैका। अल्लाह के रसूल बोलते हैं नहीं अल्लाह, अस्सलामु अलैका नहीं, अस्सलामु अलैना, अस्सलामु अलैना, सिर्फ मेरे पर नहीं बल्कि सलामती हो मेरी पूरी उम्मत पर, मेरी पूरी उम्मत पर, अलैना ना फॉर ऑल, सबके लिए आता है अस्सलामु अलैना। और फिर वहाँ पे अल्लाह के रसूल ने स्पेशल किया है इबादिल्लाहिस्सालिहीन और नेक लोगों पर, एक आम रहमत को आम रखा और फिर उसके बाद ख़ास कर दिया जो लोग और अल्लाह के नेक बंदों पर। अब ये जो गुफ्तगु जो सुनी है इन तीनों की, इन दोनों की गुफ्तगु, हज़रत जिब्राइल, हज़रत मिकाइल और फरिश्ते सारे तो कान लगा के है ना कि क्या गुफ्तगु हो रही है, आगे क्या राज की बातें चल रही हैं, कान लगा के लोग सुन रहे हैं वहाँ से। जब इन्होंने सुना है तो वहीं से आवाज़ देते हैं हज़रत, क्या नाम है, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुह। इतने बड़े बड़े कलाम हो रहे हैं, मैं गवाही देता हूँ बेशक मोहम्मद अल्लाह के बंदे और अल्लाह के रसूल, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुह। ये गुफ्तगू होती है, उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तीन गिफ्ट अता करते हैं, तीन गिफ्ट अता करते हैं। क्या गिफ्ट होते हैं, पहला गिफ्ट सूरतुल बकरा का आखिरी रुकू, सूरतुल बकरा का आखिरी रुकू जो कुरान करीम की जो दूसरी सूरत है सूरतुल बकरा, जो सबसे लॉन्गेस्ट सूरा कुरान शरीफ के अंदर है, उसका आखिरी रुकू, उसके आखिरी रुकू बहुत ही बेहतरीन रुकू है। हर आदमी को चाहिए कि उसको याद करे, उसके अंदर एक दुआ है, उस दुआ को आदमी चाहिए कि हमेशा अपनी नमाज़ों के अंदर उन दुआओं को, हर नमाज के अंदर उन दुआओं को, उन दुआओं के ज़रिए से दुआ करें। और दूसरा हदिया क्या होता है, किस चीज़ का होता है, किस चीज़ का होता है, अल्लाह तबारक व तआला लोगों को नेकी की तलकीन करते हैं। तीसरा हदिया किस चीज़ का होता है, नमाज का होता है। तीसरा हदिया, तीसरा गिफ्ट किस चीज़ का है, नमाज का है। कितने वक्त की नमाज है, 50 वक्त की नमाज, कितने वक्त की, 50 वक्त की नमाज है। दिन भर में 24 आवर्स में कितने वक्त की नमाज़ें पढ़नी है, 50 वक्त की नमाज़ें पढ़नी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तीन गिफ्ट लेकर वापस आते हैं। आपको मालूम है चौथे आसमान पर बताया किससे मुलाकात हुई थी, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास से गुजरते हैं, क्या मिला, क्या गिफ्ट में मिला, बहुत ऊपर से आ रहा है, जलन की वजह से बोलते हैं, किस चीज़ की वजह से, हज़रत मूसा को क्या क्या हुई, जलन तो उन्हीं को होनी है ना, क्योंकि जितने भी नबी आए दुनिया के अंदर, अल्लाह का और नबी का कम्युनिकेशन किससे हुआ था, उनसे, क्या नाम है, कम्युनिकेशन जो अल्लाह और बिटवीन प्रॉफिट्स जो कम्युनिकेशन, जो जनरली कम्युनिकेशन का क्या था, फरिश्ते के थ्रू से था ना, और डायरेक्टली अल्लाह से कलाम किसको हुआ था, हज़रत मूसा को था। तो तमाम नबियों को जब कम्युनिकेशन के लिए बीच में हज़रत जिब्राइल थे, उनको उतनी जलन नहीं होती थी, उनको जलन नहीं होनी थी, जलन किनको होनी थी, हज़रत मूसा को होनी थी कि मैंने बात करके देख नहीं पाया, ये बंदा बिना बात किए देख लिया आके, तो वो बात थी, उनको क्या हुई, जलन, जलन, जलन वाले अंदाज में पूछने क्या मिला, तो अल्लाह के रसूल कहते 50 वक्त की नमाज़ें मिली है, 50 वक्त की नमाज़ें मिली है। मेरी उम्मत के ऊपर 2 वक्त की नमाज फ़र्ज थी और मैंने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, नहीं पढ़ी नमाज, तो 50 वक्त की नमाज है, क्या पढ़ेंगे, जाओ आप कम करा के आओ। चुनांचे अल्लाह के रसूल वहाँ से वापस होते हैं, कम कराते हैं, 5 कम होती हैं, फिर जाते हैं, फिर वापस भेजते हैं, फिर जाते हैं, फिर कम करवाते हैं, फिर
कम होती है, इसी तरीके से आना जाना आना जाना आना जाना 9 मरतबा चक्कर लगाते हैं, आखिर में कितनी रह जाती है? 5 रह जाती है। अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं, जाओ मोहम्मद, मैं तुम्हारी उम्मत के ऊपर एक एहसान और करता हूँ, अगर वो ये 5 नमाजें पढ़ लेगी मैं उसे हर नमाज के बदले 10 नमाजों का सवाब दूँगा, यानी 50 वक्त की नमाजों का सवाब दूँगा। वो हम तो एक भी पढ़ लें तो गनीमत है। कब? एक भी पढ़ लें हफ्ते में, जी दिन की बात नहीं कर रहा हूँ, हफ्ते में एक भी पढ़ लें तो जुम्मे की नमाज भी गनीमत है। 50 वक्त की नमाज लेकर आते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर वैसे ही वापस आते हैं, पूरे फरिश्तों पूरे नबियों से मुलाकात करते हुए, नबियों से मुलाकात करते हुए नीचे आते हैं बैतुल मक़दिस के अंदर, फिर वहाँ पर तशरीफ़ लाते हैं, तमाम नबी वहाँ पर मौजूद होते हैं, और क्या नाम है, फिर वहाँ पर 2 रकात नमाज़ पढ़ते हैं, वो 2 रकात नमाज़ पढ़ते हैं नबियों के साथ, फिर वहाँ पर इमामत होती है, 2 रकात नफिल पढ़ते हैं, फिर वहाँ से सबसे सलाम करते हैं, कलाम करते हैं और विदाई लेते हैं, फिर अपना इस तरीके से सफ़र आया था सफ़र, फिर अपना जहाँ से जैसा शुरू किया था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रूम के अंदर पहुँच जाते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सफ़र मैंने आपको इतना शॉर्ट के अंदर बताया है, इतना शॉर्ट में मैंने बताया है इस वाक़े को, इतना शॉर्ट नहीं है, अगर बयान किया जाए इसको इतनी इसके अंदर डिटेल है, इतनी डिटेल है कि अगर ईशा की नमाज़ के बाद से लेकर फजर तक बयान किया जाए तो ऐसी 3-4 रातें लगेंगी। इनको एक एक बात पर, अगर एक एक वाक़े पर, एक एक जो जो वाक़े हुए हैं उन तमाम वाक़े को अगर तफसील के साथ बयान किया जाए, क्या क्या चीज़ें हुई हैं, क्या क्या वाक़यात हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, किन किन लोगों से मुलाकात की, कैसे कैसे लोगों से को देखा है, जन्नत जन्नत के अंदर गए तो जन्नत में किन किन लोगों को देखा, कैसी कैसी चीज़ें देखी, जहन्नम में गए तो जहन्नम में कैसे लोगों को देखा, जो है अल्लाह के रसूल ने जब पहले आसमान पर गए हैं तो वहाँ पर किन किन फरिश्तों से मुलाकात की है, किन किन लोगों ने क्या क्या दुआएँ दी हैं उनको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, क्या क्या बातें हुई हैं, वो तमाम की सारी बातें हैं, वो तमाम वो सारी बातों को जो है आपके सामने तस्करा नहीं किया गया। तो खैर, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाना है, जब मैं वापस आया, आप रात में उठते पेशाब करने के लिए बिस्तर पर से जब पेशाब करने के लिए वाशरूम में जाते, कितनी देर लगाते वाशरूम में आप, नींद में उठे हैं आप, वाशरूम में गए हैं, वाशरूम पर से नींद में आके आपको फिर बिस्तर पर सोना है, ज़्यादा ज़्यादा कितनी देर लगाएंगे? 5 मिनट तो ज़्यादा उम्र का आदमी लगाता है, जनरली आदमी जो है जो होता है 2 मिनट के अंदर फारिग होने की कोशिश करता है, 1 से 2 मिनट के अंदर। अब 1 से 2 मिनट के अंदर बिस्तर पे आएगा, बिस्तर गर्म रहता ठंडा हो जाता है, ठंडा हो जाता है, गर्म कितनी देर तक रहता है बिस्तर? आप बिस्तर में सोए हुए चद्दर ओढ़ के बिस्तर से निकलो, कितनी देर में जाओगे तो बिस्तर गर्म रहेगा? ज़्यादा से ज़्यादा 4 से 5 सेकंड, 6 सेकंड। दूसरा, मेरे दरवाजे के अंदर जैसी कुंडी लगी हुई हिलने वाली कुंडी है, यानी दरवाज़ा तो हिंदी कुंडी कुछ देर तक हिलती रहेगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाना है कि जब मैं वापस आया मेरा बिस्तर गर्म था, दरवाजे की कुंडी हिल रही थी। इस पर शौक होने वाली बात है, शौक होने वाली बात है, नहीं शौक होना चाहिए, क्यों? एग्जैक्ट 2000, अभी कौन सा साल चल रहा है, ये कौन सा साल चल रहा है, 2022। आप एग्जैक्ट आप 100 ईयर्स बिफोर चले जाओ, बैक चले जाओ, आप क्या रहेगा 1922 में, आज आपको अगर उमरा करना है, यहाँ से मक्कतुल मुकर्रमा जाना है उमरा करने के लिए, मैं अगर बोलूं आपको कि एग्ज़ैक्ट जो सफ़र है, दिल्ली से हैदराबाद से आप फ़्लाइट पकड़िए, 3.5 से 4 घंटे फ़्लाइट जद्दा, जद्दा से मक्का कितना है, 500 किलोमीटर, आपको 2 घंटे की मसाफत, 2 से 2.5 घंटा, यानी टोटल 6 घंटे का सफ़र है,
मक्का से आपके घर से लेकर मक्कतुल मुकर्रमा में पहुंचने में कितने घंटे का सफ़र है? 6 घंटे का सफ़र है विदाउट रुके हुए अगर आप जाएं, 6 घंटे का सफ़र है। यही बात अगर मैं 100 साल पहले बंदे को बोलता यकीन होता? बताइए आप, यकीन होता? सिर्फ 100 साल पहले वाले लोग यकीन नहीं कर रहे, क्योंकि दुनिया पता नहीं कितनी फास्ट होगी। तो इस मसाफत को कम किसने किया? आदमी ने किया है ना। आदमी महीनों की मसाफत को, पहले लोग कैसे सफ़र करते थे? 6 महीने लगता था, साल साल लग जाता था। इंडिया से जो है हज करने के लिए जाना, साल साल भर लग जाता था। लगता था कि नहीं लगता था? ये ट्रू है कि नहीं है? इस पर तो बिलीफ है कि नहीं है? लेकिन अब वो महीने का सफ़र, साल भर का सफ़र कितने में आ गया? 6 महीने में हुआ कि नहीं हुआ? इस मसाफत को किसने कम किया है? आदमी ने किया है ना। जब आदमी 1 साल की मसाफत को 6 महीने में कर सकता है, 6 घंटे के अंदर कर सकता है, तो क्या अल्लाह तबारक व तआला सेकंडों में नहीं कर सकता? सेकंडों में नहीं कर सकता है? तो ये शौक होने की बात है। एक तो ये जवाब है आपको, मतलब अभी शौक ना हो उसके लिए ये आंसर है। दूसरा आंसर हो सकता है अल्लाह तबारक व तआला ने सब चीज़ को रोक दिया हो, सब चीज़ को रोक दिया हो और सिर्फ सारी चीज़ों के ऊपर एकदम, तो दुनिया उसके कब्जे में पॉज कर दिया, क्योंकि दुनिया तो उसके सामने प्ले ही हो रही है ना। हमने पॉज कर दिया, ख़त्म, रुक जा, अभी हमारी जर्नी शुरू होने जा रही है, जर्नी फिनिश हो गई, उसके बाद प्ले कर दिया उसको। और ये वाक़या हकीकतन ये वाक़या है। अब ये वाक़या के क्या नाम है, फैक्ट्स अगर आपको सुनना है तो बहुत बहुत लंबा चढ़ाव हो जाएगा। सुनना है तो मैं सुनाऊंगा, मेरे के लिए कोई डिफ़िकल्टीज़ नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह के वक्त में, जब सुबह हुई है काबा के अंदर गए, पहले ही जाहिर सी बात है लोग तो मानने वाले नहीं काबा के अंदर। अब ये एकदम जहन के अंदर उनके बन रही है, अरे लोग अब पहले ही बात मेरी नहीं मान रहे, अब इनको मैं बोलूँगा रात में फ़िलिस्तीन जा के आया मैं रातों रात, क्या करेंगे लोग, मैंने कहा पागल हो गया। तो सबसे पहले किससे मुलाकात होती है? जो सबसे बड़ा दुश्मन, सबसे बड़ा दुश्मन कौन था? अबू जहल। सबसे बड़ा दुश्मन कौन था? अबू जहल। उससे मुलाकात होती है। क्या बात है मोहम्मद, बहुत उखड़े उखड़े लग रहे हो, टेंशन में लग रहे हो। तो अबू जहल अल्लाह के रसूल कहते हैं मैं रात फिलिस्तीन गया हुआ था, बैतुल मक़दस गया हुआ। वो सुनते ही उसके कदम रुक जाते हैं, अभी तो तू बोल रहा था कि अल्लाह को मानो, अभी तो कह रहा रात रात फिलिस्तीन होके आ गया तू। तो वो जवाब नहीं देता है, तंज करने के अंदाज में, ए लोग इधर आओ, जो जो नजर आते सबको बुलाते हैं, सबको बुलाते इधर आओ इधर आओ इधर आओ, नई बात आ गई। क्या कह रहे हो मोहम्मद, फिर से बोलो, ज़ोर से बोलो। ये लोगों को सुनाने के लिए, मजाक उड़ाने के लिए होता है, नहीं मजाक उड़ाने का अंदाज होता है ताकि तकलीफ हो अल्लाह के रसूल को। तो वो बोलते हैं, अब उसमें बहुत सारे लोग आते हैं जो वाक़ईतन उन्होंने सफ़र किया है, फ़िलिस्तीन का सफ़र किया हुआ होता है और उन्होंने बैतुल मक़दस को देखा हुआ होता है, बैतुल मक़दस को देखा हुआ होता है। तो वो सवाल करते हैं, अच्छा तुम रातों रात जाके आए हो, कितने दरवाजे हैं? अल्लाह तबारक व तआला बैतुल मक़दस को उठाकर उनके नज़र के सामने ला कर रख देते हैं। वो सवाल करता है कितने दरवाजे? अल्लाह के रसूल, हाँ इतने दरवाजे। कितनी खिड़कियाँ? हाँ इतनी खिड़कियाँ। सामने अल्लाह का, अल्लाह तबारक व तआला ने उठा कर रख दिया कि अगर वो रात की याददाश्त के मुताबिक बताएंगे, इंसान है गलती हो सकती है, लेकिन उनको भी तशफ़ी देनी है। तो अल्लाह तबारक व तआला अल्लाह के रसूल को देखते हैं, कौन क्या कलर है दरवाजे का, क्या उसके अंदर कैसी क्या नाम है मुजयन किया गया है उसको, दीवारों का कलर क्या है, दीवारें कितनी बड़ी हैं, उसका नक्शो निगार कैसा है। अल्लाह के रसूल सारा देखते हैं, हूँ बहू बताते हैं, वाकई तो ऐसा है, हाँ हमने देखा बिल्कुल सच है। और इधर तो लोगों का शौक भी, उधर अबू जहल का मजाक उड़ाना और इधर लोगों की तस्दीक करना, तो ये चकरा देता है। कुछ लोग जो है रास्ते के, चूँकि रास्ते पे सफ़र किया है तो रास्ते के सवाल पूछते हैं, फ़लाँ जगह तुमने वो देखा? हाँ फ़लाँ जगह, फ़लाँ जगह, फ़लाँ जगह, दो दरख्त हैं,
इस पर अभी फला रहे हैं, वहाँ पर लोग रुकते हैं, यहाँ पर ऐसा हुआ है, हाँ फलां जगह तुम जो रुके थे, हाँ वहाँ फलां गांव है, वहाँ पर ऐसा है, वहाँ पर इतने घर हैं, वहाँ पर इतने घर का इजाफा हो गया है। सारी चीज़ें एकदम डिटेल्स में, आदमी थोड़ा सा सवाल कर रहा है, अल्लाह के रसूल डिटेल में बता रहे हैं। अल्लाह के रसूल कहते हैं हाँ वापसी के वक्त जाते वक्त एक जगह देखा एक काफिला रुका हुआ है, एक काफिला रुका हुआ, और काफिले के काफिला समझते हैं ना ग्रुप, पहले लोग ग्रुप में ट्रैवल किया करते थे, वो ग्रुप ऑफ ट्रैवलर्स रुका हुआ है और वो रात में परेशान है, और मैं भी उसमें गया, मैंने पूछा उनके परेशानी का क्या आलम है, तो उन्होंने बताया कि हमारा ऊँट गुम हो गया है, वो सभी लोग ऊँट को तलाश रहे हैं, तो मैंने उनकी क्या क्या नाम है वो किया है, बताया कि फला तुम्हारा ऊँट फला जगह पे है, वहाँ पे जाकर देखा तो उनको ऊँट मिल गया, फिर मैं गया हूँ, फिर जब वापस हुआ हूँ तो वो काफिला सो रहा था, और उनके जो है क्या नाम है एक टेंट के नीचे पानी के बर्तन के अंदर पानी रखा हुआ था, उस पानी को मैंने उठा कर पिया है और फिर बर्तन को मैंने वैसे ढक दिया है, और वो काफिला 3 दिन के बाद मक्का के अंदर इस रास्ते से आएगा। मक्का के अंदर एंट्री के 4 रास्ते थे और उन्होंने बताया इस रास्ते से इंटर होगा, और देखना उस काफिले में जो सबसे आगे होगा इस कलर का ऊँट होगा। इतनी सारी डिटेल्स में सारी चीज़ें बताई, तो लोग 3 दिन के बाद उसका इंतज़ार करने लगे, और देखा वाकईतन उसी दरवाजे से वो काफिला मक्के के अंदर इंटर हुआ, और वही कलर का ऊँट है ऊँट उसके ऊपर था। कि जब लोग आए हैं, लोगों से पूछा कि फलां रात को, अभी मोहम्मद को अल्लाह के रसूल को नहीं दिखाया है, उनकी शक्ल सूरत बताकर पूछ रहे, क्या तुमने ऐसे आदमी को रात में देखा था? हाँ देखा है, उसने हमारी रहनुमाई की थी ऊँट के ढूंढने में। क्या तुमने जो है क्या नाम है पानी भरकर रखा था और फिर सुबह में उसमें पानी नहीं था? हाँ बर्तन ढका हुआ था, पानी उसके अंदर था भी नहीं, अगर गिर गया होता तो कहाँ गया होता, हम में से किसी ने पिया भी नहीं था। हाँ मोहम्मद ने बताया था कि मैंने पिया था। ये तो मक्का के लोगों की ये आपको वो है, ये फैक्ट्स हैं, इसको क्या बोलते हैं फैक्ट्स हैं। दूसरा फैक्ट बैतुल मक़दिस के अंदर उस वक्त जो आदमी निगरान था उसका दरवाज़ा चूँकि बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा दरवाज़ा, बैतुल मक़दिस की जो तारीख हिस्ट्री जो लिखता है, जो निगरानी है उसकी ज़बानी है हिस्ट्री के अंदर, जब उसकी उसके कौल को जब नकल किया जाता है हिस्ट्री के अंदर लिखा जाता है, वो बयान करता है कि उस रात जैसा मैंने तौरात के अंदर इंजील में यानी आसमानी किताबों में पढ़ा था कि इस रात के अंदर जो लास्ट मैसेंजर होगा वो यहाँ पर आएगा, वो उसने क्या क्या निशानियाँ देखी, उसका कहना था कि रात की नमाज के बाद जब मैं मस्जिद से निकला हूँ दरवाज़े को बंद करने की कोशिश की मैंने, मगर दरवाज़ा बंद, डेली मैं अकेला बंद कर देता था, मैं अकेला खोलता था, मैं अकेला बंद करता था, उस रात मैंने कोशिश की, बहुत कोशिश की दरवाज़ा बंद करने की, नहीं बंद हुआ। मैंने गांव वालों को बुलाया, गांव के तकरीबन 1000 लोग आ गए, सब ने मिलकर कोशिश की मगर सब बेकार, फेल रहे, दरवाज़ा बंद ही नहीं हुआ। तब अचानक मुझे ख्याल आया कि एक ऐसी रात अनकरीब आने वाली है, जो साइंस जो निशानियाँ जो लिखी हुई हैं, तो वो मेरे जहन में जब आया तो मैंने फौरन लोगों को बोला छोड़ दो अब इसको ऐसे, और मैं छोड़ के चला गया। और जब सुबह में आया तो देखा, अब जाहिर सी बात है ना कि मस्जिद है हमारे मस्जिद के सामने है, मैं रात में ईशा की नमाज के बाद छोड़ के जाऊंगा मस्जिद को, सुबह में आऊंगा, अगर कोई आदमी रात में आकर गया होगा मुझे देखते ही एक निगाह देखूंगा मुझे समझ में आ जाएगा, रात में कुछ लोग आए हुए थे, जो आदमी लास्ट में जाएगा फिर जो पहला आएगा उसको अंदाज़ा होगा कि हर रात में कोई ना कोई आया था, और कुछ अगर निशानियां मैंने देख ली, मिसाल के तौर पर मैंने क्या नाम है टायरों के निशान देख लिए, पहियों के निशान देख लिए, अगर एक ही निशान देखा हाँ यहाँ पर बाइक से आया था,
जिससे आया था फोर व्हीलर से आया, अरे यार फोर व्हीलर एक नहीं आई थी, तीन तीन चार चार आई थी, एक आया तो यहाँ से सब घुमा के लेके चले जाते, इधर भी है इधर भी है इधर भी है। तो उनका बयान है कि कदमों के जानवरों के कदमों के निशानात देखे और उनकी मेघनियाँ देखी, मेघनी यानी गोबर देखे। जाहिर सी बात है एक एक छोटा मोटा गोबर आया होता, क्या नाम है, एक दो जानवर आया होते तो इतनी मकदार में नहीं देखी होती। फिर मैंने उनकी सफाई की और जब मस्जिद में गया हूँ तो सारी चीज़ें ऐसी बिखरी पड़ी हुई थी। बिखरी कब होती है भाई, जुम्मे की नमाज़ के लिए मैं पूरी मस्जिद को बिछा दिया, बिछा के चला गया, अब मैं आया फिर खोला जुम्मे की नमाज़ के बाद आऊँ और देखूँ तब अगर सब चीज़ें वैसी की वैसी बिछी हुई हैं तो मैं क्या समझूँगा, कोई भी नहीं आया। अगर सब बिखरी हुई है, इधर से वो है उधर से वो है, वो खिड़की खुली है वो खिड़की खुली है, थोड़ा वहाँ पे गंदगी है थोड़ी इधर गंदगी, तो मैं क्या समझूँगा। हाँ लोग आए थे, अगर सिर्फ दो ही दो सब खाली है ख़राब तो मैं समझूँगा कि हाँ दो ही सब लोग आए थे, अगर पूरी मस्जिद है, हाँ यार पूरी मस्जिद फुल थी। तो मस्जिद के अंदर ऐसा लग रहा था कि यहाँ पर हज़ारों का मजमा था, हज़ारों का मजमा बल्कि 1,24,000 का मजमा था उस छोटी सी मस्जिद के अंदर। मुमकिन था, मुमकिन है बिल्कुल, अल्लाह तबारक व तआला ने उस मस्जिद को बिल्कुल वसीह कर दिया, वो जो इतने लंबे चौड़े सफ़र को जो है जो सेकंडों के अंदर ला के कर दिया, उस छोटी मस्जिद को इतना बड़ा नहीं कर सकता कि वो जो है 1,24,000 अलिया के रात। तो उनका कौल है कि इतनी तादाद मैंने देखी है। और यही हाल मक्का के अंदर, जब ये फैक्ट्स मक्का के भी हैं, किसी ने भी बिलीव नहीं किया, किसी ने भी बिलीव नहीं किया, मक्का का कोई भी फर्द बिलीव नहीं किया। यही हालत रही, मक्का के लोग चिल्ला के बोलते रहे देखो मोहम्मद पागल हो गया, अभी तो ये बोल रहा था हम यहाँ पे बैठ के आसमान की बातें बता रहे, अब यहाँ से कह रहा कि हम फिलिस्तीन से आ गए हैं। उसी दौरान लोग किसके पास जाते हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास जाते हैं। अबू बकर सिद्दीक से पूछते हैं, अबू बकर तुम्हारा दोस्त ऐसी बातें कर रहा है, कह रहा अगर कह रहा है तो बिल्कुल सही है, मेरा दोस्त अगर कह रहा है तो बिल्कुल सही है, वाकईतन वो गया होगा क्योंकि वो झूठ बोल ही नहीं सकता। हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने अभी अल्लाह के रसूल की ज़ुबान से नहीं सुना, लोगों की ज़ुबान से सुना तभी उसको मान लिया। इसलिए जैसे ही वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाते हैं उनकी ज़ुबान से सुनने के लिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको लक़ब देते हैं। किस चीज़ का लक़ब देते हैं, सिद्दीक का लक़ब देते हैं। उनका नाम क्या है, अबू बकर नाम है, और अल्लाह के रसूल उनको किसका लक़ब देते हैं, सिद्दीक का लक़ब देते हैं। दुनिया अब उनको किस नाम से जानती है, अबू बकर किसको भी नहीं याद है, सिद्दीक के लक़ब से। सिद्दीक किसको बोलते हैं, सिद्दीक किसको बोलते हैं, जो किसी की भी बात को फौरन मान ले, मानने वाले को सिद्दीक कहा जाता है। और वह ऐसे आदमी हैं, कोई भी नहीं माना उन्होंने मान लिया। तो ये वाकई मेराज है, इस मेराज के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज जैसी नेमत अता की, नमाज जैसी नेमत, नमाज जैसी इबादत अता की है। इसीलिए नमाज की इतनी अहमियत है। रोज़ा फ़र्ज हुआ कहाँ पर, ज़मीन पर, यानी हज़रत जिब्राइल ने, अल्लाह ने हज़रत जिब्राइल को कहा, हज़रत जिब्राइल ने अल्लाह के रसूल को बोला, अल्लाह के रसूल ने लोगों को बताया। लेकिन जब अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया, जब नमाज की बारी आई तो नमाज को ज़मीन पर नहीं दिया, आसमान पर बुलाकर नमाज नमाज को फ़र्ज किया। इससे नमाज की अहमियत और फजीलत मालूम होती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जिसने नमाज, नमाज जो है मेरे आँखों की ठंडक है, जिसने नमाज पढ़ी उसने मेरी आँखों को ठंडक पहुँचाई। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला हमको, हम सबको नमाज जैसी चीज़ की पाबंदी करने वाला बनाए, हर हाल में हर सूरत में नमाज़ों का पाबंद बनाए, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों का पाबंद बनाए, और अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात पर चलने वाला बनाए, और हम सबका खात्मा भी खैर फरमाए और सिरात मुस्तकीम पर चलने वाला बनाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बस और कुछ